من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: كن في الدنيا كأنك غريب أو عابر السبيل، أو كما قال عليه الصلاة والسلام: صدق الله العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. الحمد لله رب العالمين. اللہ رب العزت نے ہم فقیروں کے پر احسانات کیے، ہمیں زندگی سے ایمان و عافیت کے ساتھ توفیق نصیب فرمائی کہ ہم اپنی رضا، اپنی محبت، اپنی وصل، اپنے قرب کے لیے اکٹھا کیا انشاءاللہ جتنے اللہ تعالیٰ کی طرف متوجہ ہو کے بیٹھیں گے، اللہ کے دھیان اور اللہ کے خیال کو لے کر بیٹھیں گے، واضح ہو کے قبلہ رخ ہو کے دنیا دنیا میں جو کچھ ہے اس سے ہٹ کر کے اللہ کی یاد بیٹھیں گے، تو یقیناً ان شاء اللہ یہاں بیٹھنا باعث رحمت ہوگا، باعث برکت ہوگا، باعث سعادت ہوگا، دنیا اور آخرت میں عافیت کا ذریعہ بنے گا. اللہ تعالیٰ قرآن مجید میں فرماتے ہیں: من عامل صالحا من ذکر او انثی، کہ جو کوئی بھی نیک اعمال کرے گا، فرمایا مرد ہو کے یا عورت ہو، ذکر او انثی دونوں کے لیے علیحدہ طور پر بتا دیا، شرط ایک رکھی کہ وہ ہوا مومن، کہ وہ ایمان والا ہونا چاہیے. تو جب بھی کوئی نیک عمل کیا، چاہے مرد نے کیا چاہے عورت نے کیا، کلمہ پڑھنے والے نے کیا، تو اللہ تعالیٰ کا وعدہ کیا ہے؟ فلنحیینہ حیاتن طیبہ، ہم یقینی طور پر پکی بات ہے ضرور با ضرور اسے پاکیزہ زندگی عطا کریں گے. تو سبحان اللہ، اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن مجید میں مجھے اور آپ کو خوشخبری سنا دی کہ اگر ہم ایمان والے ہیں اور ایمان کے ساتھ نیک اعمال کریں گے تو اللہ تعالیٰ نے ہمیں پاک صاف پاکیزہ زندگی ملنے کی خوشخبری دے دی. دنیا کا ہر انسان چاہتا ہے کہ مجھے اچھی خوبصورت پیاری زندگی ملے، پاکیزہ زندگی ملے. تو اس آیت مبارکہ میں اس راز کا پتہ چل گیا کہ اللہ تعالیٰ نے ہم سے وعدہ کیا، اے کلمہ پڑھنے والوں، تم میں اور آپ خوش نصیب ہو گئے. اللہ تعالیٰ نے مجھے اور آپ کو کلمہ پڑھنے کی توفیق نصیب فرمائی. پھر ہمیں ایک قدم اور آگے بڑھو، اب تم میرے پر ایمان تو لے آئے ہو، اس ایمان پر پکا یقین کرو. اور یقین کرنے کے بعد فرمایا کہ اگر تم اب نیک اعمال کرو گے، من عاملہ صالحا، تم نیک اعمال کو اپنی زندگی میں اپنا لو گے، اپنی زندگی نیکی پر لے آؤ گے، تو اس کے بدلے میں پھر اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں میں تمہیں وعدہ کرتا ہوں تو اب تمہاری زندگی کیا ہوگی، کہ دنیا میں بھی کامیاب اور آخرت میں بھی کامیاب ہو جائیں گی. تو عزیزی دیکھیے، اتنی پیاری خوشخبری ہمیں پتہ چل گئی کہ اللہ تعالیٰ نے ہمارے ساتھ ایک وعدہ کر لیا. اور یہ بات ہمارے خیال میں آئی کہ اعمال کی وجہ سے انسان کی زندگی کے پر اثرات ہوتے ہیں، کیونکہ اللہ رب العزت نے ان اعمال کے اندر ایک طاقت رکھی ہے. ہر عمل جو بھی ہم کریں گے اس کے ریزلٹ ہمارے سامنے آتے ہیں. پازیٹیو عمل کریں گے تو پازیٹیو ریزلٹ آئے گا، نیگیٹو کرتے ہیں تو نیگیٹو اثرات ہوتے ہیں. مثال کے طور پر دیکھیے کہ جو انسان اچھے طریقے سے نماز پڑھے گا اس کے لیے اللہ تعالیٰ نے کامیابی کا وعدہ لکھا، فرمایا قد افلح المؤمنون الذین هم فی صلاتهم خاشعون. پکی بات ہے، دیکھیں قد کے لیے اللہ تعالیٰ نے فرمایا پکی بات ہے، یقیناً وہ شخص کامیاب ہو گیا کہ کون، جو ایمان والا نماز اپنی کیسے پڑھا، خشوع اور خضوع کے ساتھ نماز کو پڑھنے والا ہے. تو کامیابی کا وعدہ کر دیا. کامیابی کا کیا مطلب، فلاح کا کیا مطلب، کہ جس کے بعد پھر انسان کبھی بھی ناکام نہیں ہوتا. سبحان اللہ، تو اللہ رب العزت نے اس کو ایسی عزت کے فیصلے کرنے ہیں جس کے بعد ذلت نہیں ملے گی. تو ایک اچھی نماز پڑھنے کے بعد اللہ تعالیٰ ہمارے ساتھ وعدہ کر رہے ہیں کہ میں تمہیں کامیابی ہوں گا، عزتوں کے تخت و تاج عطا کروں گا، اور ایسی عزت کی جس کے بعد پھر تمہیں ذلت بھی نہیں ملے گی.
तो मेरी और आपकी जिंदगी का इस वक्त क्या हर वक्त शोर है, एक ही नारा लगा हुआ है कि बस मुझे कामयाबी चाहिए, सक्सेसफुल लाइफ चाहिए। उसके लिए हम लोग नाल पैसे की हवस के पीछे लगे हुए। अल्लाह ताला फरमाए ठीक है कि तुम कामयाबी चाहते हो, तो फरमाया कदा प्लान होना कि तुम नमाज को जैसे मैंने पढ़ने का हुक्म दिया है उस तरीके से पढ़ लो तो कामयाबी यकीनन तुम्हारे साथ होगी। तो पक्की बात पता चली। दूसरी बात ये फरमाई कि अगर तुम अल्लाह ताला का जिक्र करोगे तो उस जिक्र के बदले में तुम्हारे दिलों में सुकून आ जाएगा, क्योंकि अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में फरमाया अला बिज़िक्रिल्लाहि तत्मइन्नुल क़ुलूब, कि याद रखो कि जो बंदा भी अल्लाह ताला का जिक्र करता है, अल्लाह ताला को याद करता है, तो अल्लाह ताला फरमाते उसकी वजह से सुकून मिलता है। आज हम बड़ा घर, हजार दौलत, बड़े बड़े ओहदे, सब एक चीज जो रेस में लगे हुए हैं, हम अपना सुकून चाहते हैं, लेकिन आप बताइए क्या उससे सुकून मिल गया? आप अपने दिल से पूछते चले जाइए, अजीजी बेटियों, क्या दुनिया की दौड़ से मुझे और आपको कामयाबी मिल गई? नहीं। नमाज पढ़नी थी तो कामयाबी थी, क्या सुकून मिल गया? नहीं। क्योंकि कहने वाले ने कहा न दौलत से, न दुनिया से, न घर आबाद करने से तसल्ली दिल को होती है, खुदा को याद करने से। तो कन्फर्म हो गया कि अल्लाह की याद होगी तो हमारे दिलों में यकीनन सुकून मिलेगा। उसके बाद फिर फरमाया कि रोजा रखने पर इंसान को तकवा नसीब होता है, और जब तकवा मिल जाता है तो अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से बरकतों के दरवाजे खुल जाते हैं। इसलिए अब देखिए कुरान मजीद में अल्लाह ताला ने जो हमें पैगाम दिया कि रोजे फर्ज किए गए, और फर्ज करने का जो पर्पज बताया, मकसद वो क्या है? तकवा है। फरमाया लअल्लकुम तत्तकून। तो सुभान अल्लाह, कितनी खूबसूरत बात पता चली कि रोजा रखो तो तकवा मिलेगा, और तकवा मिलेगा तो फरमाया हमें वादा कर दिया अब बरकतें ही बरकतें होंगी, क्योंकि कुरान मजीद ने दूसरी जगह पे फरमा दिया लो अन्ना अहलल कुरा आमनु वत्तकौ लफतहना अलैहिम बरकातुम मिनस समाई वल अर्ज। अगर ये देशों बस्तियों वाले ईमान ले आते और तकवा को इख्तियार करते तो हम आसमान और जमीन से इनके लिए बरकतों के दरवाजे को खोल देते। तो आज देखें हर बंदे के दिल की तमन्ना है कि बरकतें नसीब हो, मेरी सेहत में बरकत हो, मेरे वक्त में बरकत हो, मेरे रिस्क में बरकत हो, मेरी औलाद में बरकत हो, मेरे दीन में बरकत हो, मेरे कामों में बरकत हो, और यही तो मांगने की चीज है। आज सब कुछ हम कहते हैं कि बड़े डॉक्टर, इंजीनियर, साइंटिस्ट बने, बड़े बड़े घर बने, मेरी बड़ी औलाद है, लेकिन हर चीज में से बरकत उठ गई क्योंकि हमारे घरों में तकवा नहीं रहा। अब जब बरकत है तो सब कुछ है, बरकत नहीं है तो कुछ भी नहीं है। तो अल्लाह तबारक व तआला ने सुभान अल्लाह हमें खूबसूरत जिंदगी का पैगाम दे दिया कि अगर हम चाहते हैं बरकतें हों तो तकवा इख्तियार करो, और तकवा का शॉर्ट एंड स्वीट राउट जो बता दिया वो रोजा बता दिया। इसी तरीके से जिसे देखिए आगे भी तो पता चला हज करो, हज करने पर इंसान के लिए मगफरत है और रिस्क भी बहुत वसत वाला मिलता है, जिसके लिए हदीस मुबारक से भी हमें बात पता चली और कुरान मजीद से भी पता चला। हदीस मुबारक में बात नकल की गई, फरमाया बैनल हज वल उमरा फइन्नहुमा यनफअनि फक्रा वल जुनूब, कि तुम क्या किया करो, हज और उमरा बार बार करो, इसलिए कि बार बार हज और उमरा करने से अल्लाह ताला बंदे के तंदरुस्ती को दूर कर देता है, यानी इसका फकर फाका जो गुर्बत होती है वो दूर हो जाती है, वो जुनूब और जो गुनाहों से निजात भी मिल जाती है। तो अल्लाह ताला के दोनों भी पूरे हो गए कि मफ़रत और बख्शिश भी मिल गई और रिज़्क भी बंदे का भर गया। ये अल्लाह का वादा है जी बेटी, मेरे और आपके वादे नहीं है। पता चला कि अगर हमारा ईमान यकीन कामिल होगा, पक्का होगा, रब के वादे पर हमें भरोसा होगा, और जब अल्लाह ने बताया कि तुम ईमान ले आओ, कलमा पढ़ लो, उसके बाद पक्का यकीन रखो, और यकीन रखने के बाद आमाल करो, फिर इन आमाल की ताकत को देखो, तो चूंकि हमारी पहले ही सीढ़ी कमजोर होगी,
آج ہم اپنے کلمے کی طرف دیکھیں، اپنے یقین کی طرف دیکھیں، ہمارے اندر ایمان کی طاقت کو دیکھیں. اور جب ایمان اور یقین ہی کی طاقت نہیں ہے تو اعمال کی طاقت کا کہاں سے یقین آئے گا؟ تو اللہ تعالیٰ کا یہ وعدہ ہے جیسے بیٹیوں کہ اعمال کے اندر طاقت ہے، ڈیفینیٹلی اس کے اثرات ہیں، اور یہ اللہ کا وعدہ ہے. دیکھیں مٹیریلسٹک لائف میں ہم روز مرہ کی زندگی میں اگر دیکھیں تو مادی چیزوں کے بھی اثرات ہوتے ہیں. مثال کے طور پر دیکھیں بجلی کا جب جھٹکا لگتا ہے تو ایک دم وہ پہلا ایک بھی غلطی کو افیکٹ نہیں کرتی، فوراً دیکھیں بندے کی موت آ جاتی ہے. اور دیکھیں کوئی بھی ہم ایکسپیرینس کر لیں یا ہم بہت سے واقعات سنتے رہتے ہیں کہ کوئی بھی انسان بجلی کی ننگی تار کو ہاتھ نہیں لگاتا، کیونکہ اسے پتہ ہے کہ وہ پہلی غلطی بھی معاف نہیں کرتی، تو یہ اس کا اثر ہو گیا. زہر کھائیں تو زہر کھانے سے پتہ ہمیں کہ انسان کی موت واقع ہو جاتی ہے، کیونکہ یہ ایک زہریلی چیز ہے. ہر بندہ پھر اس پوائزن سے دور رہتا ہے. عزیزی بیٹی جیسے اس طرح ہمیں یقین ہے کہ زہر کھانے سے انسان کی موت آ جاتی ہے، ننگی تار کو ٹچ کر لینے سے چھو لینے سے انسان مر جاتا ہے، اسی طرح اگر میرا اور آپ کا یقین ہو جائے کہ نیک اعمال کرنے پر اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے یقیناً خیر ہی خیر ملے گی، رحمتیں ہی رحمتیں ملیں گی، برکتیں اور آپ سے کر خوشیاں ملیں گی، اور گناہوں کے کرنے سے اللہ کی طرف سے عذاب ہوگا، تو میں اور آپ ہم میں سے کوئی بھی انسان پھر گناہ کی طرف قدم نہیں بڑھائے گا، بلکہ ہم اپنی پوری کی پوری زندگی نیکی تک و طہارت کے اوپر لگانے کی کوشش کریں گے. اس کی مثال کو ایسے سمجھیے کہ دو انسان ہیں، وہ ایک ہی کام کرتے ہیں لیکن دونوں کا رزلٹ مختلف آتا ہے. تو ایک بندے نے وہی عمل کیا، وہ سکسیسفل ہوا، اس کو کامیابی ملی اور دنیا اور آخرت دونوں میں اچھا ہو گیا. دوسرے نے وہی عمل کیا، ناکامی ہوئی اور دنیا اور آخرت میں ناکام ہو گیا. مثال کے طور پر کیا ہوا کہ اگر نماز ہے، نماز کی مثال کو دیکھ لیجئے کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ نماز سے فلاح یعنی کامیابی کا وعدہ ہے. قرآن مجید کہتے ہیں کہ قد افلح المؤمنون الذین هم فی صلاتهم خاشعون، کہ نماز پڑھنے سے کامیابی تو ہوگی لیکن وہ لوگ جو نماز کو کیسے پڑھتے، خاشعون خشوع کے ساتھ، یعنی نماز کا جیسا حق ہے اللہ اکبر کرتے ہیں تو دنیا سے کٹ جاتے ہیں، اللہ کے ساتھ اپنا کنیکشن ہو جاتا ہے، خشوع خضوع تضرع آہ‌زاری عاجزی انکساری کے ساتھ ہر ایک رکن اس کی صحیح ادائیگی کے ساتھ کرتے ہیں. اور آج دنیا والوں نے ریسرچ کر کے سائنس کے ذریعے سے وضو اور نماز کے ایک ایک عمل سے باڈی کے اوپر جو پازیٹیو اثرات ہوتے ہیں وہ ہمارے سامنے پیش کر دیے. تو آج ہم ان اعمال کو کرنے والے بن گئے. قربان دیں، اللہ تعالیٰ نے ہمیں 1400 سال پہلے اس کی کامیابی اور فتوحات کے واقعات ہمیں بتا دیے تھے لیکن ہم نے اس پر کچھ وقت عمل نہیں کیا، اور آج ہم سائنس کے پیچھے لگ کے اس کے اوپر عمل کرنا شروع ہو گئے. تو پڑھ تو ایک ہی بندہ نماز رائے فرمایا کہ قد افلح المؤمنون، کہ انسان کامیاب ہو گیا جو اپنی نماز میں کیا کرتا ہے، خشوع اختیار کرتا ہے، وہ جنت میں جائے گا. اور اسی نماز کو بگاڑنے سے کیا جاتا ہے، انسان جہنم میں جائے گا. اللہ اکبر کبیرہ. کہ فرمایا فوائل للمصلین، خرابی ہے، ہلاکت ہے، تباہی ہے، بربادی ہے، ناکام ہو گیا وہ شخص کون کہ وہ نماز تو پڑھنے والا، للمصلین نماز تو پڑھنے والا ہے، الذین هم عن صلاتهم ساهون، جو اپنی نمازوں میں سستی کرتے. آج ہم دیکھے نمازوں میں کیسی نماز پڑھتے ہیں، ہماری بھاگیداری کی نماز ہوتی ہے، سستی کی نماز ہوتی ہے، اور سترہ رکھتے عشاء کی ہم 3-4 منٹ پڑھتے ہیں، اس کو ایسا شارٹ کٹ مارتے ہیں، اور پھر ایسے جیسے ہم پرندہ نہیں ہوتا، کوئی جانور جو ہوتا ہے زمین کے اوپر سے چونچ مارتا ہے دانا اٹھانے کے لیے، ہمارے ایسے سجدے ہوتے ہیں. ایک ہی عمل ہے نماز ہے، بنا کر پڑھی، سنوار کر پڑھی تو جنت مل گئی، غفلت اور سستی کے ساتھ نہ چاہتے ہوئے پڑھی تو اسی عمل کو بگاڑنے کی وجہ سے جہنم کی خوشخبری دی گئی. اللہ اکبر. اسی طرح قرآن مجید کی مثال کو دیکھ لیجیے عزیزی بیٹیوں، کہ فرمایا جو انسان
कुरानी पाक को सही तौर पर सीखते हैं, समझता है, इसका हाफिज कुरान बनता है, आलिम कुरान बनता है, तो क़यामत के दिन क्या है, ऐसे शख्स से कहा जाएगा एक के कुरान पर और अस्तिल कमा कुंता से दुनिया के पढ़ता जा और जन्नत के दर्जे चढ़ता जा। सुभान अल्लाह, जैसे ठहर ठहर कर तो दुनिया में पढ़ता था, सुभान अल्लाह उसी अंदाज से उसको पढ़ और जन्नत के दर्जे तय करता चला जा। तो ये जन्नत कुरान के पढ़ने की वजह से ही मिल रही है। और जो सुभान अल्लाह कुरान को पढ़ा है, जन्नत में मलाइका फरिश्ते भी उसको सलाम दे रहे हैं, जन्नती भी उसको सलाम पेश करें, सब उसको सलाम पेश करें, उसको सलामती की दुआ दे रहे हैं। और लेकिन अगर उसी बंदे ने कुरान की खिलाफ वर्जी की, कुरान को पढ़ा नहीं, कुरान को फतेह पुष्ट डाल दिया, एक क्लाजेट में बंद करके रख दिया, या कुरान को पढ़ा मगर जैसा कुरान के पढ़ने का हक था उसका हक अदा नहीं किया, कुरान में वही आयतें पढ़ता था कि लानत अल्लाहि अलल काज़िबीन, कि अल्लाह ताला झूठ बोलने वालों पर लानत भेजते हैं, कुरान में झूठ के बारे में मसाले लिखे हुए थे, जिंदगी के तमाम अहकामात और चीजों की तरतीब थी, मगर जैसा कुरान को पढ़ना था वैसा हक अदा नहीं किया। तो हदीस मुबारक में आता है रुबा कुरान, कि कितने कुरान पढ़ने वाले ऐसे होते हैं कि कुरान तो पढ़ रहे होते हैं, वल कुरानो यलअनहु, कि कुरान उसके ऊपर लानत कर रहा होता है। अल्लाहु अकबर कबीरा। तो अब आप देख लीजिए अमल एक ही है, अगर इसको सही तरीके से बना सवार के किया तो अल्लाह की रजा मिलगी, अगर बिगाड़ कर किया तो वही कुरान जो है इंसान के लिए क्या बन गया, अल्लाह ताला की तरफ से सजा मिलने का जरिया बन गया। इसलिए कुरान मजीद खुद रिट कर देगा ना, मुकदमा करेगा, या फिर ना कौमी तहजो हाजल कुरान महजूरा, ऐ अल्लाह इनको सजा दीजिए कि इन्होंने तो क्या किया था, इस कुरान को मजाक बनाया गया था, फिर बेटी के दहेज में देने के लिए आता था, कदम उठाने के लिए आता था, कुरान खाने के लिए आता था। तो बहर हाल ये तमाम चीजें हमारी जिंदगी की तरतीब में आती हैं, तो हम अगर इनको बेहतर बनाएंगे तो हमारी दुनिया भी समझिए और आखरत भी। तो आमाल हमारी जिंदगी के ऊपर असर करते हैं, उसमें सबसे पहली बात यकीन है। तो इस बात को गौर करते चले जाए तो हमें पता चलेगा कि जैसे सैयद सलमान अलैहि सलाम के वाक्य को देखिए, अल्लाह रब्बुल इज्जत ने इस दुनिया में उनको कितनी खूबसूरत बादशाहत दी थी, ऐसी बादशाहत ना पहले किसी को मिली ना बाद में किसी को मिली। जिन्नों के भी बादशाह थे, परिंदों के भी बादशाह थे, हवा के भी, खुशकी के भी, तर के भी, हर मखलूक के बादशाह थे, इनका हुक्म हर एक के ऊपर चलता था। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने उनको बादशाह दी, अल्लाह ताला की तरफ से उनको कुर्ब का जरिया बन गया, उनको कबूलियत मिली थी, वो उनको उनके आमाल की वजह से मिली। फरमाया नेमल अब्द, मेरा कितना अच्छा बंदा था, इन्नहु अव्वाब, वो मेरी तरफ रुजू करने वाला था। सुभान अल्लाह, किस किस वजह से उनको कहा नेमल अब्द, के कितना प्यारा बंदा है, क्यों उनको ये सारा कुछ मिला, वजह क्या बता दी। फरमाया कि अल्लाह ताला फरमाया इन्नहु अव्वाब, कि वो क्या करता था, मेरी तरफ रुजू करता था, मेरी तरफ मतवज्जे होता था, मेरी भी बात को सुनता था, मेरी बात का लब्बैक करता था, मुझे जानता था। तो रुजू इल्लाह करने में कितना फायदा हुआ, वक्त की बादशाह, तख्त के ताज, सब कुछ मिला, और अल्लाह ताला ने उसको इनाम के वादे भी कर दिए, और अल्लाह कह रहे कितना प्यारा मेरा बंदा। और दूसरी तरफ देखिए हजरत अली अलैहि सलाम, उनके ऊपर जब इम्तिहान आया, सारे उनके घर बार जायदाद बाग़ात सब चले गए, बीवी बच्चे फौत हो गए, खुद भी बीमारी में मुबतला हो गए, और इतनी आजमाइशें, लेकिन उन सब के बावजूद उनको भी अल्लाह का कुर्ब मिला। अल्लाह ताला उनके बारे में भी फरमाते हैं इन्ना वजदनाहु साबिरा, उनको किस वजह से मिला, सबर करने की वजह से, उनको हमने सबर करने वाला पाया। अल्लाह ताला खूबसूरत कलाम फरमा रहे हैं सुभान अल्लाह, इन्ना वजदनाहु साबिरा नेमल अब्द, देखा वही खिताब मिला, ये मेरा कितना प्यारा बंदा है, इन्नहु अव्वाब, कि क्या हर हाल में मेरी ही तरफ रजू किया। तो अजीजी देखिए रजू इल्लाह करने से खुशी है तो तब भी अल्लाह की तरफ रजू करना है, गम आते हैं तब भी अल्लाह की तरफ रजू करना है, तो ये बात देखिए अमल हो रहा है, अल्लाह तबारक व तआला उसका बदला कितना खूबसूरत दे रहे हैं। कि जाहिर तौर पर देखे उनको फक्र फाका है, तंगदस्ती है, लेकिन अल्लाह ताला उनको वही खिताब फरमा रहे हैं जो अल्लाह ताला ने ऊपर सलमान अलैहिस्सलाम के बारे में फरमाया। तो पता चला कि रजू इल्लाह करने से
सारा कुछ मिला अल्लाह की तरफ से, बस ध्यान रहना चाहिए, अल्लाह तआला की तरफ ख्याल रहना चाहिए। अब रात का लफ्ज इस्तेमाल हुआ इन्नहु अवाब, तो कितना प्यारा दुनिया था। इस दिन क्या दुनिया का माल पैसा आया, क्या हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम के बारे में ये बात थी कि उसके पास बड़ा पैसा था, माल था, दौलत थी, इस वजह से वो मेरा नेम अलग नहीं। दोनों के लिए एक ही लफ्ज इस्तेमाल हुआ इन्नहु अवाब, नेम अलग के लिए जो तारीफ की गई। तो जिसी बेटियों हमने जो दुनिया का माल पैसा इन सबको खुदा बनाया नहीं, एक इंसान अगर झोंपड़ी में बैठ कर भी अल्लाह को याद करेगा तो अल्लाह का वली बन सकता है। और अगर एक इंसान नरम गद्दों के ऊपर, मन पसंद के खानों के ऊपर, शहाना बिस्तरों के ऊपर, बादशाह के तख्त के पास पर भी बैठ कर अल्लाह को याद करेगा तो वह अल्लाह का वली बन सकता है। इसलिए ये जरूरी नहीं है कि जिस इंसान के पास माल पैसा नहीं है वो अल्लाह का वली नहीं, तो जिसके पास बहुत ज्यादा माल पैसा तख्त ताज है वो अल्लाह का वली नहीं। बात सिर्फ ये है कि वो अल्लाह के साथ कितना अनाबत अल्लाह है, जो अल्लाह है अल्लाह के साथ उसका कनेक्शन कैसा है। तो दोनों को खुशखबरी मिली, एक जाहिर और दूसरी मादी चीज, दो चीजें हैं। तो ये दोनों चीजें दुनिया में जो है हमें जाहिर तौर पर नजर आती है, लेकिन अल्लाह के रास्ते तक पहुंचने के लिए ये चीजें कोई हैसियत नहीं रखती। हमें जब अल्लाह ताला ने एक खुशखबरी दे दी कि ऐ मेरे बंदे, अब तुमने कलमा पढ़ लिया, अब तुम अपने आमाल को बनाना शुरू कर दो, जब तुम आमाल बना लोगे तो मैंने तुम्हें दो नियमतें देनी है, तुम्हें दो खुशखबरियां मिल रही हैं। पहली खुशखबरी तो मैं तुम्हें ये दे रहा हूँ कि हयातन तय्यिबा, तो तुझे पाकीज़ा जिंदगी यकीनन मैं अता करूंगा। और दूसरी खुशखबरी ये सुना रहा हूँ वलामज़ीनन्नाह अजरहुम बिअहसनि मा कानू यअमलून, कि इनका आमाल का बदला जो तुम करे बहुत अच्छा मिलेगा। तो दुनिया में भी अच्छा और आखिरत के बदला देने का भी अल्लाह ताला ने वादा कर लिया। और वलिकुल्ली दरजातुन मिम्मा आमिलु, और हर एक को दर्जा ऐसा मिलेगा मिम्मा आमिलु, जितना कोई जितना अमल करता चला जाएगा। दुनिया में भी तो ऐसी होता है, जितनी आवर ड्यूटी की उतनी हमें पैसे मिल गए। तो लोग कह रहे थे एक्स्ट्रा आवर लगा दो, दिन रात काम कर रहे थे, तो कह ये बात हमें अल्लाह के कुरान में नजर नहीं आ रही, तो वहीं से तो ये सारे रूल्स रेगुलेशन बनते हुए हमारे सामने आ गए। अल्लाह अकबर कबीरा। तो पता ये चला कि आमाल बनेंगे तो सुबहानल्लाह कामयाबी, आमाल बिगड़ेंगे तो आजाद हो गए। दो आजाद होंगे अगर आमाल बिगड़ेंगे दुनिया में, दो आजाद होते। पहला आजाद फरमाया मन आवजा अन बिक्री
लेकिन पता वो उसने मेरे इतने पैसे लिए थे, उसने मुझे इतने पैसे देने थे, उसने मुझे दिया नहीं, वो लेके भाग गया, उसने धोखा कर दिया। यानी किसी ना किसी तरीके से मेरा और आपका, हमारा ब्रेन आपको पाई जाता है। तो जब ब्रेन आपको पाई जाता है, सारे स्ट्रेस में रहते हैं, डिप्रेशन में रहते हैं। तो नमाज के अंदर भी आपने देखा डीलिंग इसी माल पैसे की हो रही होती, तो क्या वो सब फिर कैसी नमाज हुई? इसलिए कि अल्लाह ताला फिर उसके ऊपर के सुकून पाकीजा जिंदगी को ही निकाल देते हैं। तो हम अपने घर वालों के साथ देखें, शोहरों को देखें, सुबह से पैसे की मशीन, बच्चों को देखें वो भी निकल गए, और बीवी को देखें, औरत भी आज बड़े फखरी अंदाज में कहती है कि मैं ये पैसे कमा रही हूँ। और एंड में जब रिजल्ट निकलता है कि घर के सारे बंदों को एक दफा भी बैठ कर सुकून का जो है साथ नसीब नहीं होता कि बैठ कर एक दूसरे के साथ प्यार मोहब्बत और वफा का कुछ वक्त गुजार सके। तो क्या मतलब, दो लम्हे का जब मौका अपने घर वालों के साथ नहीं मिला तो इसको मुआशरतन तंग करने कहेंगे तो और क्या कहेंगे, बेसुकूनी की रिस्क रोटी नहीं कहेंगे तो और क्या कहेंगे। तो ये छोटा आजाद है। अजी की बेटी है, इस आदसा से पूछिए, अभी मेरे फ्लोरिडा की ट्रिप के ऊपर है, तो हर एक का यही शिकवा, बच्चियों से उठा के पूछिए, हर बच्ची अपने माँ बाप से परेशान है कि अब माँ बाप जॉब पे निकल जाते हैं, इनके पास हमारे पास टाइम नहीं, हमने वो किया जो हमारी जिंदगी थी, अब लेकिन हम परेशान हैं, ना हम इधर के हैं ना उधर के, माँ बाप अपनी जगह परेशान है, औलादे अपनी जगह पे परेशान। तो दूसरा आजाद देखिए कि वो क्या मिलता है, वो ये कि अल्लाह ताला फरमाते हैं ना शुरू यौम कयामत आना अल्लाह अकबर कबीरा अस्तगफिरुल्लाह, फरमाया कयामत के दिन हम इसको अंधा खड़ा करेंगे। क्योंकि शरीयत का ये रूल है कि जजा में जिनकुल अमल होते कि जैसा करोगे उसी तरह का तुम्हें अजाब मिलेगा। दुनिया में अल्लाह ताला ने कुरान और सुन्नत की तालीमात दी थी, हमने कुरान के हुक्मों से नबी सल्लम की मुबारक सुन्नतों से अपना
Stop meeting. Share better. There are 127 participants in the conference. The recording has started. उसका
उसके ऊपर कुछ चीज को हम लटकाते हैं जिसको वो खाने के लिए जब आते तो बड़ा खुश होता है कि मुझे खाने के लिए या मजे की चीज मिल गई है, मगर वो नहीं जानता कि जैसे मैं इसको खाने के लिए जाऊंगा तो मेरी गर्दन पकड़ी जाएगी और मुझे जान ही से मार दिया जाएगा। तो इसका मतलब है कि वो नाफरमान है, खाने की चीज उसको भी मिल रही है, उसके लिए पराठा कोई चीज जो भी लगा दिया गया, मगर वो उसके लिए मौत का जरिया बना। लेकिन जो नेक है, मुत्तकी है, फरमाबरदार है, नेमत उसको भी मिल रही है। सुभान अल्लाह, जैसे आप तोते की मिसाल को समझ लीजिए, जो रैबिट होता है, जो पैरट होता है, तोता होता है, तो वो क्या करता है कि उसको अक्सर आपने देखा कि चूड़ी को डालते हैं, वो चूड़ी खाने के लिए कभी कभार आवाज निकालता है। लोगों ने उसको कभी सलाम सिखाया होता है, कभी अल्लाह का लफ्ज़ बोलता है, लोग उनको बड़े शौक से पालते हैं, उनकी बड़ी खिदमत करते हैं। आपने देखा होगा कि अक्सर कहते हैं मियां मिठू चूड़ी खाओगे। अब वो जो चूड़ी मिल रही है उसको नेमत के तौर पे मिल रही है, और वो जो रोटी पराठा उसको मिल रहा है वो मौत का पैगाम नहीं बन रहा बल्कि उसके लिए मोहब्बत, खुशी और सुकून का जरिया बन रहा है। तो दोनों को रोटी का टुकड़ा मिला और उस चूहे को जो मिला, रैत को जो मिला, वो उसकी मौत का पैगाम बना। लेकिन ये जो तोते को मिला, जो पैरट को मिला, वो उसके लिए खुशी का जरिया बना। तो यहाँ से अजीजी बेटियों हमें समझ लेना चाहिए, जाहिरी तौर पर हम कहते हैं उसका बड़ा घर, बड़ी चीजें और वो तो बड़ा खुश, लेकिन ये अंदर दोनों में फर्क होता है। अल्लाह अकबर कबीरा। अल्लाह ताला फरमाते हैं, मैं इनके ऊपर नेमतों के दरवाजे खोल देता हूँ, इसको फतह अबवाब अल्लाह ताला कुरान मजीद में फरमाते हैं, फलम्मा नसू मा ज़िक्रु बिही फतहना अलैहिम अबवाब कुल्ली शैइन। अल्लाह ताला को खुद कुरान मजीद में फरमाते हैं कि जब वो भूल गए जो हमने उनको नसीहत की थी, तो हमने हर चीज के दरवाजे उनके ऊपर खोल दिए ताकि ये हमारी नेमतों के नशे में मस्त हो जाए, बस मन पसंद की जिंदगी गुजारे, और फिर मौत इनको आके अचानक पकड़ लेगी। अल्लाह अकबर कबीरा। अल्लाह ताला खुद फरमाते हैं कि खूब गाफिल होकर जिंदगी गुजारते हैं, और जब ये गफलत में पड़ जाते हैं अखजना बहुत, तो फिर अचानक जाकर उनको पकड़ लेते हैं। तो दीदी बेटियों, कुरान को फतह अबवाब कहते हैं, और फरमाबरदारों के लिए भी अल्लाह ताला ने यही बात फरमाई कि जो नेकी और तक्वा तहारत की जिंदगी गुजारता है, लफतहना अलैहिम बरकात मिन अस्समाई वल अर्ज, अल्बत्ता हमने खोल दी उनके ऊपर बरकात आसमान और जमीन से। तो उनके लिए फतह अबवाब का लफ्ज इस्तेमाल किया, यहाँ फतह बरकात का लफ्ज इस्तेमाल किया, तो देखा दोनों में कितना फर्क है। इसलिए दूसरों के बड़े घर, बड़े खाने, बड़ी चीजें जाहिर तौर पे देखकर अपने कच्चे घर कभी नहीं तोड़ने चाहिए। हमें नहीं पता कि उसका जाहिर कुछ और है, बातिन कुछ और है। लोग हमें ताने देते हैं, बातें बनाते हैं, बड़ी माल भी आई, नेक बनी और बड़ी जिंदगी गुजारने लगी कि सूद नहीं खाऊंगी, अच्छा बड़ा बड़ा घर था, छोटा हो गया, उसे क्या खबर इस छोटे घर में तुझे कितनी इज्जतें मिली है, कितना सुकून मिला है, कितना तेरा राबता हुआ, तुझे कितनी खुशियां और मोहब्बतें मिल गई। इसलिए जाहिर को नहीं देखना, हकीकत हाल को देखें कि इन आमाल के पॉजिटिव असरात क्या होते हैं, नेगेटिव क्या होते हैं। देखिए, ईमान वालों को भी तकलीफें आती है, मगर अल्लाह ने उनको आजमाइश कहा, फरमाया हम टेस्ट लेते हैं। अब देखिए, हम बाजार से कोई चीज लेने के लिए जाए तो हम बार बार उसको देखते हैं कि असली है या नकली है। इसलिए अल्लाह ताला ने फरमाया, मैंने ईमान वालों से जन्नत का वादा किया है, तो थोड़ी सी तो मैं भी आजमाइश डालूंगा ताकि मुझे पता चले कि ये पक्का मेरा ही बंदा है। सुभान अल्लाह। तो ये अल्लाह ताला की तरफ से खुशियां देने के लिए आजमाइश आती है, मगर जो नाफरमान होता है, फासिक और फाजिर होता है, उसके ऊपर भी आजमाइश आती है, मगर वो अल्लाह का अजाब बन कर आती है, अल्लाह की नाराजगी बन कर आती है। वो अजाब का कोड़ा होता है जो अल्लाह ताला उनके ऊपर नाज़िल फरमाते हैं। कुरान इसकी गवाही देता है, फरमाया वला नुज़िकन्नहुम मिन अल-अज़ाब अल-अदना दून अल-अज़ाब अल-अकबर लअल्लहुम यरजिऊन। हम बड़े अजाब से पहले छोटा अजाब भी इनकी तरफ भेजेंगे, मुमकिन है कि वापिस लौट आए। अल्लाह ताला तो हमें बड़े झटके देते रहते हैं, इसलिए मौत के आने से पहले भी हमें बड़े झटके आते हैं। कुछ दिनों सकीनी ने कितने प्रोग्राम किए, कितने जनाजे आए कि खड़े पैर पता चला कि हमें
कैंसर स्टेज फोर है, हमने बताया कि लोगों को बताओ कि अब जो है ताकि मौत की तैयारी कर ले, तो बताओ तो ये अपना मामला जो है क्लियर कर ले। तो कहते नहीं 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 हमें हमने नहीं बताना, हमें अजीब सा लग रहा है, दिनों में मौत आ गई, वो दुनिया तो मिली की बातें करते हुए चले गए, वही घर वही दुनिया में मेरा घर है, मैंने इतना बड़ा घर बनाया, मुझे डॉक्टर ने कहा मैं ठीक हो गया, जो मैं कहा वो ठीक हुआ, उसे क्या खबर थी, उसका तो घर कबर सब कुछ जमीन का टुकड़ा जो इस मुल्क से गुजरे कहा जाके बना, हम बेवकूफ है, लोग हमारी बात नहीं सुनते, अपनी मर्जी करते हैं, ईमान से फारिग करके अपने प्यारों को दुनिया से भेजते चले जा रहे हैं, अल्लाह तो आज सिग्नल भी दे रहे हैं, मौका भी दे रहे हैं, पता भी चल रहा है, पता भी कह देते हैं, बस ये सब दिन का मुमान है, उसके बावजूद हमें नीति करने की तौफीक नहीं मिलती, ऊपर वालों को इतना मौका नहीं मिलता कि उसके लिए दो चार दिन जो मोहलत है आपके साथ खैर खाली कर डाले, ऊपर वाले अपना मसरूफ रहते हैं, अजीजी बेटे जिस हाल में जिंदगी गुजारी उसी हाल में ही जाना पड़ेगा, इसलिए जी ये जिंदगी है, आज हमारे सामने खुले किताब की तरह चीजें होती चली जा रही है, पता नहीं हमारे दिल क्यों इतने स्याह हुए हुए हैं, हमें जरा भी फर्क नहीं पड़ रहा, तो फरमाया ना फरमानों के ऊपर भी मशक्कत है, लौज के लिए अल्लाह ताला ने आजाद का लफ्ज इस्तेमाल किया लेकिन ईमान वालों के ऊपर भी आई, तो अल्लाह ताला ने फरमाया आजमाएंगे, हम भी कहते हैं अच्छा मैंने इधर जाना है, मेरे बच्चे का रिश्ता लेना तो देख लेती हूँ, यानी कि पॉजिटिवली, तो यहाँ भी अल्लाह ताला ने फरमाया वला नब्लु वन्ना को मिशन मिनल हाउबी वल जूई वनक्स मिनल अव्वाली वल अन्फुसी वल तमराती वबशिर साबिरीन सुभान अल्लाह, थोड़ा सा तुम्हें खौफ आएगा, कभी भूख आएगी, कभी माल पैसा दूंगा, कभी छीन लूंगा, कभी तुम्हें औलाद दूंगा, कभी औलाद को वापस ले लूंगा, कभी तुम्हें रिस्क रोटी बहुत ज्यादा हो जाएगी फल फ्रूट, और कभी उसके ऊपर नुकसान आएगा, लेकिन तमाम बातों के ऊपर अगर तुम सबर कर लोगे तो बशीर साबिरीन, फरमाया ये आजमाइश है ईमान वाले, मुझसे प्यार करने वाले, मुझसे मोहब्बत और वफा करने वाले, जान की कमी माल की कमी इन हालात से तू नहीं घबराएगा, सबर करेगा, फिर देखे सबर करने वाले को डायरेक्ट जन्नत की बशारतें मिली है, तो पता ये चल रहा है अजीजी बेटियों हमारा यकीन कामिल होना चाहिए, हमने अपने आमाल को संवारना है, आमाल संवरते चले जाएंगे तो दोनों दुनिया और आखिरत अच्छी बनती चले जाएंगी, इबादत में सुस्ती करते हैं तो शैतान हमारे ऊपर चढ़ दौड़ता है, दुनिया का भी यही असूल देखा कि जब दुश्मन हमारे पर नजर रखता है और वो कोशिश करता है कि हमारे ऊपर काबू पा ले तो सबसे तरीका पहला क्या करता है, दुनिया में देखा नहीं हमें एकदम जब पास आते तो कहते हैं हैंड्स अप क्यों करवाते हैं, ताकि हाथ के अंदर कोई चीज है तो हम गिरा दे और ताकि वो दुश्मन सेफ हो जाए, बिल्कुल इसी तरह शैतान भी यही करता है, जब बंदे के ऊपर अपना कब्जा कर लेता है तो सबसे मुहलिक जो हथियार होता है जो बंदे के पास होता है वो उससे अलहदा करवा देता है, अल्लाह ताला खुद फरमाते हैं इस्तहवज़ा अलैहिम शैतानु फअंसाहुम ज़िक्रल्लाह, कि जब शैतान इनके ऊपर गालिब आ गया यानी दुश्मन हमें पकड़ लेता है, शैतान हमें जिक्र लेता है तो वो पहला काम क्या करवाता है, फअंसाहुम ज़िक्रल्लाह, अल्लाह की याद से गाफिल करवा देता है, तो हम इसको मामूली बात समझते, सबसे बड़ा मुहलिक हथियार जिसकी वजह से शैतान हमारे पास नहीं आ सकता था वही उसने हमसे छीन लिया, अल्लाह की याद से गाफिल करवा दिया, क्योंकि उसको पता था कि जब इंसान अल्लाह की याद में लगा होता है तो मेरा तो उसके ऊपर वार चल ही नहीं सकता, तो इसलिए देखो तो सही कैसा उसने काम किया, इसलिए अल्लाह के महबूब से सबने खोल खोल के हमें ये बातें बता दी कि शैतान को मौका ही न दो, उसको वहां तक पहुंचने ही न दो, वो किस किन रास्तों से हमारे पास आता है, कैसे कैसे हमें धोखा देता है, तो अल्लाह के महबूब सल्लम ने भी हमें उससे बचने के कितने खूबसूरत रास्ते बता दिए छोटे छोटे तरीके से, ताकि हर वक्त हम उससे बचते रहे और अल्लाह की हिफाजत से रहे और हमारे ऊपर खसूसी बरकतें नाजिल होती रहे, मिसाल के तौर पर बिस्मिल्लाह का लफ्ज देख लीजिए,
कितनी बरकतें वाला है खाना खाने से पहले पड़े तो सुभान अल्लाह अभी फिर तुमने फरमाया कि इंसान अगर खाना खाने बैठे और बिस्मिल्लाह ना पड़े तो शैतान के खाने में शामिल हो जाता है। अल्लाह अकबर कबीरा। तो देखा आज हमारे लिए कितनी बरकत कर दी कि अगर हम शुरू में भूल दी है तो आखिर भी कर दे बिस्मिल्लाह अव्वल व आखिर ताकि शैतान का फिर भी बार ना होने दे। बल्कि सहाबी रसूल के बारे में आता है वो पहले बिस्मिल्लाह पढ़नी भूल गए इन्हें दरमियान में याद आई तो इन्होंने दरमियान में पढ़ ली तो अल्लाह के नबी से मुस्कुरा पड़े। किसने पूछा कि अल्लाह के नबी से कैसे मुस्कुराए थे मैं कि शैतान इसके साथ खा रहा था। जब इसने बिस्मिल्लाह पढ़ी तो शैतान ने सब खाया पिया निकाल दिया और यहाँ से दूर चला गया। तो सुभान अल्लाह देखा अल्लाह के नाम की कितनी बरकत है। जिसे मोबाइल से कमा कम आता है कि जो इंसान जो बंदा रात को अपने घर का दरवाजा बंद करते हैं बिस्मिल्लाह पढ़ ले शैतान रात के वक्त उसके घर में दाखिल नहीं होता। अजीज देखिए बात कितनी आसान है और कितनी इम्पोर्टेंट है कि रात को बस दरवाजा बंद करते वक्त बिस्मिल्लाह पढ़ ले। तब देखिए और आप हमारे घर के मर्द खसूसी तौर पर हम औरतें तो घर के दरवाजे लॉक कर रहे होते हैं आखिर में सोते वक्त चेक कर रहे थे क्या हम बिस्मिल्लाह पढ़ते हैं नहीं उसको अपने घर में अपने बेड के साथ चलाते हैं सारी रात फिर शैतानी अमाल होते हैं फल फूल हल फूल लीजिया और जो लड़ाइयाँ झगड़े दफ्तर पे जाके होते अल्लाह अकबर कबीरा अल अमान वल हबीब। एक छोटा सा मन किया बिस्मिल्लाह का लफ्ज पढ़ाना भुला दिया और सारी जिंदगी हमारी आजान ने गुजरवा दी तो इसलिए उसको घर में दाखिल ही ना होने दो। तो बिस्मिल्लाह पढ़ने से उसको घर में दाखिल होने से रोक दिया गया। अक्सर गुनाह देखे रात नहीं होते है अल्लाह तबारक व तआला ने कितना प्यारा अमल हमें बता दिया। देखो एक तो रात के गुनाहों से बचेंगे दूसरा तहज्जुद की तौफीक भी मिल जाएगी फजर की नमाज की भी तौफीक मिल जाएगी। अगर शैतान कहेगा तो इसलिए हम कहते हैं ओ फजर भी कजा हो गई क्योंकि थप्पियां देके सुला दे दिया। अल्लाह अकबर कबीरा। जब वर्क कम होता है कि जो इंसान फजर की नमाज के लिए नहीं उठता दम हकीकत शैतान इसके साथ वो अमल करता है। अल्लाह अकबर। इसकी वजह से उसकी आंख नहीं खुलती। जब अल्लाह ताला ने हमें प्यारे अंदाज से इसे दूर करने का हुक्म दिया तो छोटी सी बातों को जहन में रखें। इसी तरह से हदीस मुबारक का मफहूम आता है कि इंसान अगर जरूरत के वक्त अपने जिस्म से कपड़े उतारे तो बिस्मिल्लाह पढ़ ले तो आप देखिए एक बिस्मिल्लाह पढ़ने की वजह से इतने फायदे होते हैं ना जिन ना इंसान कोई भी ऐसी हवाई मखलूक भी इसे देख नहीं सकती क्योंकि शैतान जिन बात में से तो है छोटा अमल है मगर अजर कितना ज्यादा। हम और से ज्यादातर बिस्मिल्लाह पढ़ना भूल ही जाती हैं गुस्ल करते हुए बाथरूम में जाते हुए जो भी ये दुआ है जो अल्लाह के नाम अल्लाह की बरकत के साथ हमने जाना होता है और शैतान को दूर भगाना होता है हम नहीं कर पाती फिर हम रोती हैं और जिन्नात हो गए असरात हो गए जादू हो गया छोटी सी बात पे अमल नहीं किया जिसकी वजह से शैतान ने अपने असर कर दिए अपना अमल कर दिया। अल्लाह अकबर कबीरा। मियाँ बीवी की जिंदगी देखे अगर फरमाया जिसे मौजूद का मौसम है कि मियाँ बीवी दोनों इकट्ठे होते हैं और वो कपड़े उतारते हैं बिस्मिल्लाह पढ़ना भूल गए तो शैतान भी उनके अमल में शरीक होता है। छोटा सा अमल था और नतीजा कितना बुरा निकला। इसलिए आज देखिए हमारी औलादें नाफरमान हो गई बात छोटी सी है असर कितना बड़ा हुआ कितना बड़ा हुआ। इसलिए अल्लाह अकबर कबीरा मुहद्दिसीन ने लिखा है कि उस अगर हम दुआ पढ़ लेते हैं जो हमने मियाँ बीवी की आपस में मुलाकात की भी दुआएं सीखी है अगर जाने तो बिस्मिल्लाह पढ़ ले तो फरमाया अगर प्रेगनेंसी हो गई तो शैतान नफरत से महफूज हो जाते हैं। तो आज चूंकि ना दुआ याद है ना बिस्मिल्लाह ही पढ़ना याद है जिसको देखो आज मुफ्ती से हर बंदा परेशान है औलाद बात ही नहीं सुनती औलाद नाफरमान है और मानती ही नहीं ये और ये आमाल हो रहे हैं। तो आज हमने छोटे अमल को छोड़ा पूरी जिंदगी उसका नुकसान गलत उठाया। आज अगर पहला बीज ही गलत लगाया जब हम कोई सीड ही गलत डालेंगे उस पर उगने वाली पूरी खेती ही तबाह बर्बाद हो जाएगी। आप देखे कुरान हमें बुला रहा था नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बता रहे थे मगर हमने नहीं सुना गफलत की जिंदगी गुजारी शैतान ने अपना अमल किया। अजीज जी देखिए इसी तरह वला तकुन मिनल गाफिलीन कभी गाफिल ना होना
अल्लाह से डर के चैलेंज से गुजार सकते हैं और फिर उन अमाल में छोटे छोटे से अमल है, कुछ बड़े अमल नहीं है दीदी बेटियों, छोटे छोटे से अमल है और उस पर अजर सवाब या उसकी बरकत बहार खुशियां आफियत कितनी ज्यादा है। और वजह से शैतान हमें गाफिल दफिल जिंदगी पे गुजारने से लगा हुआ है। तो अल्लाह ताला हमें कुरान मजीद में फरमाते हैं कि हम अगर ये अमल नहीं करते तो हम शैतान को अपने साथ मुसल्लत कर लेते हैं। और कई ना हम कुराना तो जब उसको हमने अपना साथी बना लिया خوبصورت بنا کے دکھاتا ہے اور پھر فرمایا جنات اور انسانوں کی جو جماعت سے پہلے گزر چکی ان پر بھی اللہ کا قول جو ہے اللہ کا وعدہ پورا ہو چکا ہے, بے شک وہ نقصان اٹھانے والوں میں سے ہے۔ کیونکہ جب شیطان کو اپنا دوست بنایا تو فرمایا پچھلے واقعات اٹھا کے پڑھو, دیکھو اس نے کیا کیا کچھ کر دیا, تو اس طرح کا کام نہ کرنا۔ تو اس لیے فقط ہم ایک چھوٹا سا عمل اگر بسم اللہ پڑھنے کی عادت بچپن سے ہی ڈال لے, اپنے بچوں کو ڈال دے, ہر اچھے کام کو کرتے ہوئے بسم اللہ پڑھ لے, دروازہ کھولتے ہوئے بسم اللہ, گاڑی میں جاتے ہوئے بسم اللہ, گھر سے نکلتے ہوئے بسم اللہ, گاڑی میں بیٹھتے ہوئے بسم اللہ, کھانا کھاتے ہوئے بسم اللہ, جو بھی کام کر رہے ہیں عمل چھوٹا سا ہے لیکن عزیزی بیٹیوں کامیابی اور فلاح اور خوشیاں اور سکون اور عزت بہت زیادہ ہے۔ دنیا میں بھی کامیابی اور آخرت سے آزادی فقط دو حرف پڑھنے سے بچت ہو گئی, تو دیکھیے باقی اعمال کریں گے تو اس کے کتنے زیادہ اثرات ہوں گے۔ قیامت کے دن مختلف اعمال سے محروم ہونے کا عذاب مختلف ہوگا۔ اس لیے حدیث مبارکہ میں اس کی تفصیلات لکھی کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک دفعہ خواب میں جہنم کے حالات دیکھے, صحابہ کرام نے ان کو فرمایا کہ میں نے جہنم میں بعض لوگوں کو عذاب پاتے ہوئے دیکھا, جس کا مفہوم یہ بتایا کہ ایک بندے کو قبر میں ڈالا گیا اور عذاب قبر اس کی طرف بڑھا کہ اس میت کو اپنی لپیٹ میں لے لے, مگر اس کا اچھی طرح وضو کرنا عذاب قبر سے بچنے کے لیے کام آ گیا۔ سبحان اللہ, تو دیکھا اچھے اعمال کیے ہوں گے تو پھر وہ کیسے فائدہ دیتے۔ دنیا میں ہم کہتے اس میں پیسے جمع کر لوں, انویسٹمنٹ کر لوں, میں نے بچے کی شادی کرنی ہے, بچے کو ڈاکٹر بنانا ہے, میں نے جو ہے اپنے بڑھاپے کے لیے پیسے جمع کر کے رکھے ہیں۔ انسان ساری سال اسباب اکٹھے کرتا ہے تاکہ مشکل وقت میں کام آ جائے۔ اور جی دیکھیے سب سے مشکل کہانی موت کی کہانی ہے, ہمیشہ کی زندگی کی کہانی ہے۔ دلنے کے لیے اللہ نے منع نہیں کیا تو ہم اپنی جان سے پر ظلم کرتے رہے, نہ موت کی تیاری کی, نہ قبر کی تیاری کی, نہ آخرت کی, نہ اللہ کے سامنے کھڑے ہونے کی تیاری کی۔ ہم نے کون سی انویسٹمنٹ کی کہ جو ہمیں موت فصل میں بچا سکے؟ یہ چھوٹے چھوٹے سے عمال دیکھے, وضو اچھی طرح کرنا قبر کے عذاب سے بچانے کے لیے کام آ گیا۔ سبحان اللہ, اچھی طرح اگر باتیوں میں سنت طریقے سے استنجا کریں گے, سنت دعائیں پڑھ لیں گے تو سبحان اللہ ہمارے لیے یہ اعمال بخشش کا ذریعہ بنیں گے۔ آج ہم نے دیکھو کہ کیسے کیسے طریقے نکال لیے ہمارے ناخنوں کے اوپر, نہ جانے کیا کیا چیزیں, کون کون سی پالش لگی ہوتی ہے, کس کس انداز سے ہمارے ناخن کی جو پر سجاوٹ اور ڈیکوریشن ہوئی ہوتی ہے, اور اس حالات میں کیا ہمارا پراپر وضو ہو جاتا ہے؟ نہیں۔ وضو تو کیا ہمارا فرض غسل ہو جاتا ہے؟ نہیں۔ اور ہمیں پتہ بھی نہیں وضو کے فرائض کتنے ہیں, غسل کے فرائض کتنے ہیں۔ دنیا کے سارے برانڈ پوچھ لو, مکہ مدینہ گئے ساری گھنیوں کی قیمت پوچھ لو, مگر یہ نہیں پتا کہ فلاں موقع پہ فلاں جگہ پہ کیا بات پڑھنی تھی, کون سی دعا پڑھنی تھی, بس چکر لگانا یاد رہا۔ اس لیے دیدی بیٹھی اگر طہارت کے مسائل بہت امپورٹینٹ ہے, ہمیں ان چیزوں کو سیکھنا ہے, سمجھنا ہے۔ اور چھوٹا سی بات ہے, وضو تو سبھی کر رہے ہیں مگر اگر وہ وضو پراپر نہیں کیا, نماز تو سبھی پڑھ رہے ہیں مگر صحیح وضو ہی نہیں, تو نماز کیسے ہوگی؟ اس لیے یہ تمام اعمال سنوارتے چلے جائیں تو یقینی میں خوشیاں ہیں, ہم ان کی پرواہ نہیں کرتے۔
आज देखिए हम जरा से बाहर निकलना हो अपने जिस्म को कितना बनाते हैं, कितना संवारते हैं, कितना सजाते हैं, एक एक चीज पर्स का, जूते का, अपने चेहरे का और अपने स्कार्फ का, जो भी उसका ख्याल रख के निकलते हैं, तो जब नमाज पढ़नी होती है तो हम न तहारत का ख्याल रखते हैं, न सही वजू का ख्याल रखते हैं, न नमाज के सही उसके अंदर खुशू खुदू का ख्याल रखते हैं, तो क्या काम आएगा फिर हमारे पास? अमाल को संवारना जरूरी है दीदी बेटी, इसके ऊपर यकीन काम रखे। ने फरमाया मकूम ये कि मैंने देखा कि एक बंदे के पास शैतान लपका कि मैं उस पर हमला करूं, मगर उस बंदे ने अल्लाह का जिक्र करना शुरू कर दिया तो शैतान पीछे हट गया। अल्लाह अकबर कबीरा, तो जिक्र करने की वजह से शैतान उसके ऊपर काबू ही ना पा सका। फिर फरमाया मैंने अजाब के फरिश्ते को देखा कि वो एक आदमी की तरफ बढ़ रहे हैं, फरमाया किसकी नमाज के काम आ गई और नमाज सुभान अल्लाह उससे भरते फरिश्तों को वापिस भेज दिया। तो आज दिल करेंगे अमाल करेंगे, दिल पे अल्लाह की अजमत होगी तो सुभान अल्लाह, दिल में अल्लाह की याद होगी, मोहब्बत और सुकून और तसल्ली की दो रकतें ही पड़ी होंगी, एक सजदा ही किया होगा, जमीन का वो टुकड़ा ही गवाही दे देगा अजीजी बेटियों। तो लिहाजा ये अमाल काम आएंगे। फिर हम मैंने देखा कि क्यामत के दिन एक बंदा प्यास की शिद्दत की कैफियत में है, इतनी के बर्दाश्त नहीं हो रही, जान की जा रही, फरमाते हैं प्यास की शिद्दत से उसका रोजा काम आ गया और उसको हौज़े कौसर से जाम मिल गया सुभान अल्लाह। फिर फरमाया कि मैंने देखा कि क्यामत के दिन एक आदमी अंधेरे में है, उसके इर्द-गिर्द बहुत अंधेरा, उसको रास्ते की समझ ही नहीं लग रही कि मैंने कहाँ जाना है, परेशान था कि इसका हज उमरा आया, उन्होंने इसके इर्द-गिर्द रोशनी कर दी जिससे उसको रास्ता नजर आ गया। तो सुभान अल्लाह, आज उम्र की ताकत से अल्लाह तबारक व तआला क़यामत के दिन सही रास्ते की रहनुमाई फरमा देंगे। फिर अजीज़ बेटियों फरमाया कि क़यामत के दिन एक बंदा बड़ा परेशान हाल खड़ा, कोई उसका हाल पूछने वाला नहीं है, घबराहट है, खौफ है, एक दहशत आ रही है, अकेला है। फरमाया देखा कि जो सिला रहमी करते था वह सिला रहमी का अमल आया, उसने उसकी दहशत को दूर कर दिया सुभान अल्लाह। तो ये सिला रहमी बहुत अच्छी चीज है, मुस्कुरा के मिल लेना, दो अच्छे मोहब्बत के बोल बोल लेना, ईमान वालों के साथ मोहब्बत कर लेना, तो क़यामत के दिन की दहशत से बचाने का जरिया बन जाएगा। फिर फरमाया कि मैंने देखा कि एक आदमी जहन्नम के किनारे तक पहुंचा हुआ है और आग की लपेटे उठ रही है, उसके चेहरे पर आ रही है और चेहरा झुलक रहा है, मगर मैंने देखा कि उसके सदके और खैरात ने उसके और जहन्नम के दरमियान में एक रकावट डाल दी और उसको जहन्नम से बचा लिया। तो अल्लाह के रास्ते में देना, दीन के कामों में खर्च करना जरूरी तो नहीं कि इंसान लाखों लगाए, अल्लाह अकबर कबीरा, इखलास के साथ एक पैनी भी लगी हुई हो मगर सही तरीके से लगी हुई हो तो सुभान अल्लाह, तो अल्लाह तबारक व तआला के हाँ उसकी इतनी ज्यादा कबूलियत हो जाती है, तो क़यामत वाले दिन ये जो है जहन्नम से बचने का जरिया बन जाता है। फिर फरमाया मैंने देखा कि एक आदमी जहन्नम के किनारे पर खड़ा है, करीब है कि जहन्नम में गिर जाए, कि खौफ खुदा का अमल आया, यानी वो अल्लाह से दुआ करती थी, दुनिया में उसको खौफ था कि मैं अल्लाह की नाफरमानी ना करूँ, तो दिल चाहता था कि मैं गुनाह करूँ, लेकिन उसके ऊपर डर और खौफ वाली होता था, उसकी वजह से वो कान से रुक जाती थी, तो जहन्नम में जब गिरने का वक्त आया तो उसके खौफ ने उसे जहन्नम में गिरने से बचा लिया। फरमाया कि इस आदमी को देखा औंधे मुंह जहन्नम के अंदर डाल दिया गया है, गुनाह बहुत ज्यादा थे, मगर अल्लाह के खौफ से उसकी आंख से आंसू निकला था, ये आंसू के निकलने का अमल काम आया जिसका दूध देखो दरिया से निकाल दिया जाता है, उसके जहन्नम में गोता खाने वाले बंदे को जहन्नम से निकाल दिया सुभान अल्लाह। फिर फरमाया कि मैंने देखा कि एक आदमी पुलिस साथ के ऊपर है और वो फिसलता है, बार बार कदम बढ़ाता है, फिर फिसलता है, डरता है कि नीचे ना गिर जाऊं, बड़ा घबराया। फरमाया कि जो उसने उस पर दुरुशी पड़ा था, दुरुशी का अमल काम आया, उसने हवा की तेज रफ्तारी से जहन्नम के ऊपर का पुलिस रात तय करवा दिया अल्लाह अकबर कबीरा। फिर दृष्टि पढ़ना कितना फायदा देता है। फिर नहीं तो तुमने फरमाया मैंने देखा कि एक बंदा जन्नत के दरवाजे पर पहुंचा मगर दरवाजे को बंद पाया, वो बड़ा परेशान हुआ, मगर कलमे का अमल आया,
अगर मैंने इतनी जन्नत के दरवाजे को खुलवा दिया सुभान अल्लाह, फिर तो मैं एक बंदे से अल्लाह नाराज थे, अल्लाह और बंदे के दरमियान एक पर्दा था। अल्लाह तआला फरमाते हैं ना, वला युकल्लिमुल्लाहु वला यंजु इलैहि कयामत वला युज़क्की, अल्लाहु अकबर कबीरा। कितनी खतरनाक आयतें हैं कि ना अल्लाह उनके साथ गुफ्तगु करेगा, ना पाक करेगा, ना उनकी तरफ देखेगा। क्या अल्लाह अकबर, कि अगर ये अमल होगा तो हमारे लिए कितना मुश्किल वक्त होगा। तो एक पर्दा एक हिजाब आया, उस वक्त वो बंदा बड़ा परेशान था। इस बंदे के अच्छे इखलाक आए और उनके इखलाक के दरमियान के पर्दों को उठा दिया और बंदे को अपने अल्लाह का दीदार नसीब हो गया। तो पता नहीं चल रहा है कि इंसान अगर कामयाबी चाहता है तो आमाल करता चला जाए, उस पर यकीन कामिल रखे, अपने ईमान को पक्का रखे। आमाल के जरिए से दुनिया में भी कामयाबी होगी और आखिरत में भी यकीनन कामयाबी होगी। इसलिए दीदी बेटी, जो हम ईमान लाए हैं, अल्लाह के साथ वादा किया है, कलमा पढ़ा है, ईमान मुफस्सल पढ़ी है, ईमान मुजम्मल पढ़ी है, हम क्यों खुद उसका बार बार दिन में अहद नहीं करते, उसको रिपीट नहीं करते? अपने बच्चों को क्यों नहीं बताते? बच्चों को दिन में बताइए, कितनी दफा बताया हमने? हम अपने कलमे की तफसील कितनी दफा बताते हैं? ईमान मुफस्सल को कितनी दफा बताया? क्या हमारे बच्चों को याद है? हमारे कॉलेज यूनिवर्सिटी की बच्चियों को देख लीजिए, बड़े मजे से हम बताती, मेरी बेटी डॉक्टर का बन गई। नहीं पता ईमान मुफस्सल क्या है, वो वादा क्या है, वो अहद क्या है जो हमने किया था। आमनतु बिल्लाह, क्या हमने अपनी बच्ची को अल्लाह का यकीन ऐसा सिखाया था जो ईमान लाने का मकसद था कि अल्लाह एक है, अल्लाह की जात है, दुनिया की तमाम चीजें जो कुछ भी है सब कुछ अल्लाह ही के हुक्म से चल रहा है, जो कुछ भी हो रहा है। हमें दुनिया से क्यों उम्मीदें लग गई, चीजों से क्यों उम्मीदें लग गई, हमें अल्लाह से क्यों उम्मीदें ना लगी? हमने अपना ईमान भी कच्चा किया, अपनी औलादों का ईमान भी कच्चा किया। क्या हमें याद नहीं वाकया? क्या हमने बच्चों को यकीन बनाने के लिए वाकयात सुनाए उठा के कुरान मजीद में से, जो कुरान मजीद के वाकयात भरे हुए, जो आज हम कहते हैं हमारे बच्चे इस बात को मानते नहीं? बच्चों ने क्या मानना बेटियों, हम नहीं मानते? क्या हम अम्बिया अलैहिस्सलाम के वाकयात पढ़ते हैं? हम तो सोचते हैं हाँ, बनी इसराइल को ऐसा हुआ था, जो बनी इसराइल का मौजदा बना, जो अल्लाह ताला ने मूसा अलैहिस्सलाम को मौजदा दिया था, वो क्या था? असा, यानी लकड़ी, एक लकड़ी थी जो हाथ में थी, जो असा बनी थी, जो स्टिक थी, उसको अजा बना दिया था। अल्लाह रब्बुल इज्जत से बात खोलना चाहते थे, ए मूसा आप कह रहे थे ना कि ये असा मेरे बड़े काम की चीज थी, जब पूछा था तवक्का वलैहा वाहुशुभिया अला वनम वलीसिया नारिब उखरा, कि अल्लाह मैं इस पर टेक भी लगाता हूँ, बकरियों को लेकर चारा भी बनाता हूँ, और मेरे लिए इतने और भी बहुत से फायदे हैं, क्योंकि दरख्त के कुत्ते वो तोड़ा चलते थे ना उसके साथ। तो अल्लाह ताला फरमा रहे कि नहीं, मैं तुम्हें हुक्म दे रहा हूँ क्योंकि तुम इसको जमीन पर डालो। तो वो जमीन पर जब डाला तो नुकसान देने वाली चीज बन गई। क्या बन गई? नुकसान देने वाली जब चीज मिली तो अल्लाह रब्बुल इज्जत ने जब उसके सामने उसको अजहा बना दिया तो घबरा गए, ये तो मैं इतना फायदा करने वाली थी, आज ये नुकसान देने वाली कैसे बन गई? तो पता चला कि चीज का कोई कमाल नहीं है, कमाल कमाल वाले का है, वो पीछे अल्लाह की जात है, उसी में उसमें फायदा रख देती है, उसी चीज को वो नुकसान बना देने वाली बना देती है। वही स्टिक थी, वही असा था जिसके बारे में मूसा अलैहिस्सलाम बड़े मजे से बता रही है, मुझे ये फायदा देती है। थोड़ी देर में अल्लाह ने जब उसको अजहा साफ बना दिया तो डर गए और घबरा गए, एक तरफ हो गए। तो अल्लाह ताला ने बताया, नहीं तुम डरो और घबराओ नहीं, मैंने ही इसके अंदर फायदे को रखा है। तो अजीजी बेटियों, ईमान वालों की हमारी नजर हमेशा अल्लाह रब्बुल इज्जत की जात पर होनी चाहिए, अल्लाह से उम्मीदें लगानी चाहिए। आज क्या अल्लाह ताला पर यकीन है? नहीं, हम सोचते हैं कि मेरे शोहर का बिजनेस बंद हो गया, हमारा कारोबार बंद हो गया, ऑफिस बंद हो गया, हमारा बिजनेस ऐसे हो गया, हमारे अगर हम जो है कोई और इस तरह का काम कर रहे तो उसी के ऊपर नजर आती है कि हम जाहिर असबाब की दुनिया में रहना शुरू हो गए,
अल्लाह अकबर कबीरा, मतलब अल्लाह ताला की जात है, असल जात को हमने भी भुला दिया, अपनी औलादों को तो तालीम ही नहीं दी, इसलिए उनका अल्लाह के ऊपर वो यकीन ही नहीं बना, इसके वजह से हराम खाते फिरते हैं, हराम कमाते फिरते हैं और दूसरों को धोखा मजे से देते हैं, झूठ बोलते हैं, हमने कैसे ऐसे कर लिया, क्यों ऐसा करते हैं। जब इंसान की अल्लाह के ऊपर नजर होती है तो इंसान फिर हराम की तरफ हाथ नहीं बढ़ाता, इंसान सोचता है कि सब का सब इख्तियार अल्लाह के हाथ में है, वो मुझे हलाल तरीके से देगा, इसलिए इंसान धोखा नहीं देता, फिर झूठ नहीं बोलता, रिश्वत नहीं करता, अमानत में खयानत नहीं करता। तो जब अल्लाह पे यकीन बनता है कि रिस्क रोटी देने वाली अल्लाह की जात है, वो मुझे रिस्क पहुंचा कर रहेगा, इसलिए हमें कुरान मजीद के वाकयात अपने सामने रखने चाहिए। तो क्या हमने अपना ईमान भी इतना मजबूत बनाया? अगर आज हम बीवियों का, अपनी बेटियों का ये ईमान हो तो हमारे घरों में हराम कहाँ से आए, हमारी जबान झूठ पर कैसे रहे, हमारा ईमान कैसे जाया हो जाए, ऐसा हर चीज नहीं हो रहा। अल्लाह अकबर कबीरा, हमें अपना यकीन बनाने की जरूरत है। और जब इंसान अल्लाह पे यकीन बना लेता है तो लोगों के दर पे धक्के खाने की जरूरत नहीं, फिर हम कहते किसी ने मेरा रिस्क बंद कर दिया, फिर मज़ारों पे जाते हैं, कब्रों पे जाते हैं, मरे हुए लोगों से मांगते हैं कि किसी ने मेरा रिस्क बांध दिया, किसी ने हमारा रिस्क नहीं बांधा। ये कैसा कुफरी कलमात होते हैं जो हम अपनी जबान से बोलते हैं। क्या हमने लोगों को अपना खुदा बना लिया? ये क्या हमारे छोटे खुदा हैं जिन्होंने हमारा रिस्क बांध दिया? जो हम आम लोगों के पीछे फिरते हैं, अल्लाह अकबर कबीरा, जो अपना रिस्क नहीं कर सकते तो वो दूसरे का रिस्क क्या खुलवाएंगे, अपना ईमान जाया करते फिरते हैं। ऐसा हर चीज ना कि अल्लाह ताला कुरान मजीद में खुद फरमाते हैं, ऑफिस समाई रिस्क तुम, अल्लाह ताला फरमाते हैं आसमानों में तुम्हारा रिस्क है, वा इन शैइन इल्ला इंदना खज़ाइनुहु, जो भी चीज है हमारे पास खजाने हैं, उमान नज़ल हो इल्ला बिकदर मालूम, हम एक मालूम अंदाजे के मुताबिक उतारते हैं। तो अल्लाह ताला तो फरमाते हैं नहनु कसमना बैनहुम माईशतहुम, हमने तुम्हारे दरमियान रिस्क रोटी को तकसीम कर दिया, हमें पता है आज कितना रिस्क उतारना है, किस तरह से देना है। हमारा ना रिश्ता किसी ने बांधा है, ना कारोबार किसी ने बांधा है, ये सब शिर्किया बातें हैं, ईमान की कमजोरी की बातें हैं, और अपने अमाल ना करने की वजह से अजीजी बेटियों हमने ईमान इंसान फिर इधर उधर की जो दोस्त सहेली आती है जिस तरह की बात करे हम फौरन उसमें भटक जाते हैं। ऐसा ना करें, उम्मीदें फकत अल्लाह रब्बुल इज्जत से लगाएं, सारी उम्मीदें अल्लाह से लगाएं। इंसान कुछ भी नहीं कर सकता। जब हमने कहा आमनतु बिल्लाह तो हमें यकीन रखना चाहिए फ़ालुल लिमा युरीद, अल्लाह की जात वो शान है, जो वो चाहती है वो कर देती है। तो इसलिए हमसे तो अच्छा छोटा बच्चा होता है जब तक हमारे बुरे असरात उसके ऊपर नहीं पड़े होते। आपने देखा नहीं हमारे जो छोटे छोटे बच्चे होते हैं, हम कहीं बहुत मशहूर अच्छा हमारे पीछे पीछे कहते हैं मामा मामा मामा, कहते हैं पीछे तो मैं बहुत बिजी हूँ, या मेरे सर में दर्द हो रहा है, मुझे ये काम करना है, तो बच्चा फिर पीछे पीछे चलता है, हमारा जो है शर्ट का या हमारे दुपट्टे का कोना पकड़ता है, फिर पीछे पीछे टू टू करते मामा मामा मामा, हम कितनी दफा उसे पीछे करते हैं, बच्चा फिर भी पीछे आता है। दीदी बेटियों हमसे अच्छा तो हमारा बच्चा है, कितनी दफा हम उसको पीछे करते हैं फिर वो हमारे साथ ही आता है। और जो है बच्चा मार खाता है फिर भी माँ ही के सीने से निपटता है। काश हम दुनिया में इस किस्म की मुसीबतों में जो गिरफ्तार होते, हम भी अपने अल्लाह ही को पुकारते, अल्लाह के हुक्म को सर पे रखते, अल्लाह ही के दर पे चल के जाते। अल्लाह हमने आपका दर नहीं छोड़ना, जैसे छोटा बच्चा माँ का दुपट्टा नहीं छोड़ता, माँ उसे सीने से लगाती है। हमें भी ऐसी अल्लाह के साथ उम्मीद और यकीन होना चाहिए। अल्लाह ताला अगर कोई मुसीबत तकलीफ हो गम भेज देती है तो हमारे ही दर्जात बुलंद करने के लिए भेजते हैं। अगर हमने नमाजें छोड़नी शुरू कर दी तो इसका मतलब है ये हालात जो है हमारी नाफरमानी की वजह से आए हैं। अब सबसे पहले छूटता है तो अल्लाह का दर छूटता है,
सबसे पहले छुटता है तो कुरान की क्लास छुटती है, सबसे पहले छुटता है तो बच्चे का मदरसा मस्जिदी छुटती है, ये कैसी बेवफाई है दीदी बेटियों, ऐसा कभी करना, अल्लाह अकबर कबीरा। तो इसलिए हम मांगते गैर से है और शिकवे अल्लाह से करते हैं, दूसरों से कहते हैं वो जी मेरी जो है फ्रेंड के हस्बैंड वो बड़े बिजनेस वाले हैं, वो मेरे बच्चे की जॉब करवा देंगे, फलाना मेरे शोहर का ये कर देगा। जब वहां से उम्मीद टूटती है तो उस वक्त फिर फौरन कहते हैं ओ अल्लाह अल्लाह का डर याद आया भाई, फिर अल्लाह के आगे हाथ फैलाते हैं। ऐसा ना करे, ऐसा ना करे। इसलिए जो हमने अल्लाह ताला के ऊपर यकीन रखा है कि आमंतु बिल्लाह, इसको रियलाइज करें, क्या हमने अपने बच्चों के साथ बैठ के इसकी मश्क की, क्या खुद करते हैं, और फिर फरिश्तों पर ईमान लाना, क्या बच्चों को बताया है क्या फरिश्ते क्या है। आज तो माज अल्लाह लोग दावा करने वाले आ गए कि जिब्राइल और मिकाइल हमारे वजीर है, अल्लाह अकबर कबीरा, कैसा कैसा फितने का वक्त आ गया। क्या हमने अपने बच्चों को यकीन करवाया, अगर हमने उनको कुछ बताया नहीं तो बेटा जो वो मीडिया पे देखेंगे नेट पे देखेंगे उन्हें क्या पता ये सच है या झूठ है, फिर हम कहाँ जाएंगे, हम कैसे अपनी नस्ल को अपने हाथों से तबाह करें। ये नहीं होगा कि वो जहन्नम में जाएंगी, हम भी, हमें भी लेकर ही जाएंगी, हमें दोहरा अज़ाब मिलेगा। तो क्या फरिश्तों के ऊपर यकीन करवाया, फरिश्तों के कितने बार क्या अल्लाह ताला ने फरमाया, फरमाए बदर के मौके पे देख लीजिए, लकद नसरकुम अल्लाह बदर वअंतुम अज़िल्ला, अल्लाह फरमाता है कि तुम्हारी क्या थी, तुम्हारे पास तो कोई ताकत कुछ भी नहीं था, ज़ाहिरी साहब मैंने फरिश्तों को भेजा और मदद की, तो वो फरिश्ते आज भी अल्लाह ताला उतारते। अगर हम अल्लाह ताला के साथ अपने तार जोड़े, जमीन से आवाज जाती थी, अल्लाह ताला के फरिश्ते जमीन पर दौड़ते थे, आज हमारी कहाँ है वो फरियादे, वो आहें हाथों का उठना, क्यों नहीं हमारी हमारे कान तक भी पहुंचती। फिर किताबों पर ईमान, कैसा ईमान होना चाहिए, हम कुरान मजीद को देखिए, लोग हर तरह की किताब बच्चे उठा के पढ़ते हैं, हमें बता चाहिए कि हमने अपनी तमाम किताबों पर होते हुए अपनी किताब कुरान मजीद पर कैसा ईमान रखा, रसूलों पर कैसा है, आखिरत के दिन पर कैसा है, आखिरत के दिन के बारे में बताया कि आखिरत पे कैसा यकीन होना चाहिए और वो दिन कैसा होगा कि जिस दिन कुछ भी काम नहीं आएगा, क्या हमने उसके बारे में बैठ के तैयारी की। फिर उसके बारे में केवल कदरी खैरी व शर वही मिनल्लाह तआला, कि ये किस्मत, हम कहते हैं मेरी किस्मत खराब है, मेरे ही मुकद्दर में ये लिखा हुआ था, जब हमने पहले दिन ही बच्चे का यकीन नहीं बनाया कि कजा और कदर के फैसले अल्लाह के हाथ में, तो हमें यकीन रखना चाहिए कि अच्छे हालात भी आए तो अल्लाह की तरफ से, बुरे हालात आए भी तो उससे घबराना नहीं चाहिए, यकीन कामिल हो। हम खुद भी हर वक्त कहते हैं मेरे घर नजर आता था, मेरे घर में सारी मुसीबत आनी थी, लोग तो हराम खाते फिरते हैं और जो चाहते करते हैं, बड़े ऐश वाली जिंदगी, बड़े घर है, अच्छी जी बेटी कैसा मेरा और आपका यकीन है, कैसी सिखते मालूम फसल है जो हमने पढ़ी, कैसा कलमा पढ़ा है, कौन से अमाल करी नहीं कर रहे हम लोग। और फिर बाद में क्या, केवल बादल मौत के, मौत के बाद क़यामत के दिन जो खड़े होने हैं, उसकी जिंदगी की कितनी तैयारी की है, सारा दिन तो दुनिया का घर उसी की तैयारी में लगे हुआ, आखिरत के घर की कितनी फिक्र की मैंने और आपने बैठ के, रोजाना रात को बात की कि सारा दिन दुनिया का घर कमा के लेकर आए, जो हमेशा का घर है उसकी इन्वेस्टमेंट के लिए कितने पैसे लगाए, या उसकी कितनी तैयारी की, या उधर कितने इन्वेस्टमेंट भेज दिए, नहीं सोचा दीदी बेटियों। चुनाची जो कलमा पढ़ा जाता है उसके ऊपर जो हमें यकीन बनाना है, तमाम अमाल का यकीन हमें होना चाहिए, कि इसलिए जब यकीन होता है तो इंसान के ऊपर अल्लाह रब्बुल इज्जत की रहमतें और बरकतें मिलती है। सहाबा किराम ने इसी पर मेहनत की थी अजीजी बेटियों, ईमान पर ही मेहनत की थी, इसलिए फरमाया तअल्लमनल ईमान सुम्मा तअल्लमनल कुरान, के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पहले ईमान सिखाया था फिर उन्होंने कुरान सिखाया था। तो ये ईमान तो आज हमने बनाया नहीं, आज घर घर में देखो ईमान का जनाजा निकल चुका है, अल्लाह अकबर कबीरा। जब ईमान पक्का था तो फिर कैसे वाकयात हुआ करते थे, उम्र फारूक रजी अल्लाह ताला ने वक्त के खलीफा थे, अल्लाह की शान देखिए, जब अल्लाह को राजी किया होता था तो कैसे हुक्म जमीन पर उनका चलता था,
कि एक मर्तबा जमीन पर जलजला आया, जमीन पर ईड़ी मारी और फरमाया कि ऐ जमीन तू क्यों हिलती है, क्या उम्र वगैरह तेरे पर अदल काल ने किया। उनकी ये बात सुनते जमीन का जलजला रुक गया। सुभान अल्लाह, जब अल्लाह को राजी किया हर चीज पर हुक्म चलता था। फिर खुतबा देने के लिए खड़े हुए तो फरमाते सारियतन जबल, हवा उनके पैगाम को सैकड़ों मील दूर पहुंचा देती थी। उस वक्त कौन से मोबाइल या सैमफोन और कौन से रिडार सिस्टम लगे हुए थे। अल्लाह अकबर कबीरा। दरियाए नील का पानी नहीं चलता, दरियाए नील को लटक लेते हैं। दरिया अगर अपनी मर्जी से चलता है तो ना चल, अगर अल्लाह रब्बुल इज्जत के हुक्म से चलता है तो अमीरुल मोमिनीन तुझे हुक्म देता है कि अल्लाह के नाम पे चलना शुरू कर। दरिया चलना शुरू हो गया, आज तक दरियाए नील का पानी चल रहा है। फिर भोर से उमर बिन खत्ताब ने कहा कि अल मक्कियों पर मदीना के जिबा की एक तरफ से आग निकलती है और जिसको हर रेशर किया कहते हैं वो भरना शुरू हो जाती है। उमर रजी अल्लाह ताला अन्हु दहीत अल कंदील की तरह को फरमाते कि जाइए और इस आग को वापिस धकेल दीजिए। हजरत दहीत अल कंदील रजी अल्लाह ताला अन्हु ने दो रकअत नफल पढ़ी और आग के पास जाकर चादर को चाबुक की तरह इस्तेमाल किया। जैसे इंसान किसी हैवान को वापस अपनी जगह धकेलता है, वो चादर के जरिए आग को चाबुक मारते गए और आग को वापस धकेलते गए। हत्ता के यहाँ से आग निकली थी वहीं तो वापस चली गई। तो जीजी बेटियों, ईमान बनाने की जरूरत है। ईमान बना हुआ था जिसकी वजह से हवा पर भी हुक्म चलता, पानी पर भी हुक्म चलता, जमीन और आग के ऊपर भी हुक्म चलता था। आज हम दर्द धक्के खाते हैं, हमारे अपने जिसम के टुकड़े के ऊपर अपनी बात नहीं चलती, हमारे बच्चे हमारी बात नहीं सुनते, हमारे जो है गुलाम नौकर हमारी माँ तहत हमारी बात नहीं चलते। यही बात है ना, हमने अल्लाह की बात को जो है छोड़ा तो हमारा यही हाल होना था। जिंदगी में देखे के साथ इतने वक्त सुल्तान अपनी फौज के साथ जा रहे थे, आगे दुश्मन की फौज है, दरम्यान में दरिया है। अल्लाह की शान उन्होंने अपने घोड़े दरिया में डाल दिए और घोड़े चलते चलते बिलासे दरिया के दूसरे किनारे तक पहुंच गए। अल्लाह अकबर कबीरा। आगे जाकर उन्होंने पूछा कि किसी की कैसी दरिया में चली गिरी। एक सहाबी ने कहा कि मेरा लकड़ी का प्याला था वो दरिया में गिर गया है। दरिया को हुक्म देते हैं कि लकड़ी का प्याला वापिस करो। एक पानी की लहर आती है और लकड़ी के इस प्याले को भी किनारे पर डाल जाती है। अल्लाह अकबर कबीरा। लगाता था तो जब नारा तो खैबर तोड़ देता था, हुक्म देता था दरिया को रास्ता छोड़ देता था। तो ईमान वालों ने ऐसी कामयाबी की जिंदगी गुजारी थी। अजीब बेटी हमने और आप तो खुश नसीब है, हम नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत में से है। अल्लाह तबारक व तआला ने इस उम्मत को बड़े दर्जे दिए, बड़ी मोहब्बत इज्जत दी। आप बहुत करते चले गए, चलते चलते इस उम्मत को दूसरी उम्मतों के साथ हमने अपनी पैदी की, हमने वो फायदा की। अल्लाह तो हमारे साथ है, अल्लाह की मदद रहमत बरकत आपके हर वक्त हर हाल में हमारे साथ है। अल्लाह ताला ने हमें पसंद किया है, हमें चुन लिया है। हम चुने हुए बंदे हैं। लोग रोते हैं कि काश हम पसंद आ जाए, दुल्हन इसलिए रोती है कि मैं दुल्हा को पसंद आ जाऊं। अगर दुल्हा खुद ही पसंद करे तो कितनी खुशनसीब दुल्हन है। तो इसलिए अल्लाह ताला ने इस दुनिया से महात्मा ने पसंद को खुद चुना, पसंद किया, दूसरी तमाम उम्मतों के ऊपर इज्जत दी, तख्त ताज पे बिठाया। मगर जिस बात की वजह से बिठाया था वो निकलने की ताकत थी, ईमान की ताकत थी और ईमान ही करोड़ था और नेक आमाल की ताकत थी। आज कैसे चले जाए, कहाँ चले गए। अल्लाह ने इस उम्मत को बहुत सहानत दी। अल्लाह मूसा अलैहिस्सलाम ने क्या फरमाया था, रब्बी इशरह ली सदरी, अल्लाह प्लीज मेरा सीना खोल दीजिए, मेरी जबान की लुकनत को खोल दीजिए। तो नबी कसम को क्या फरमाया, अलम नशरह लक सदरक, मेरे महबूब कसम देखिए तुझे, क्या मैंने आपका सीना नहीं खोल दिया। तो देखिए अल्लाह ताला ने इस उम्मत को कितने एजाज दिए, उसी वजह से इस
उम्मत कर ले ना तुम्हारी कृपा में ऐसी बला और काय दर्जे की जहानत पता फरमा दी तो अगर इतनी इज्जतें हुई अल्लाह ने अता कर दी तो हम किधर जा रहे हैं अगर हमें अच्छी जिंदगी गुजारनी है तो दीदी बेटी आपके ऊपर मेहनत करनी पड़ेगी हम ये मेहनत कैसे कर सकते हैं जब आमाल को अपना यकीन अपना पक्का करेंगे अगर हम अपना ईमान कच्चा कर देंगे यकीन कच्चा करेंगे उसमें ही शक और शुबा होगा तो आमाल कहाँ से करेंगे जब आमाल भी नहीं करेंगे तो इज्जत की जिंदगी कहाँ से गुजारेंगे इसलिए हम अपने खोए हुए वकार को खोए इज्जत को खोए हुए सासे को आज वक्त है वापिस ले ले जैसे कोई बंदा किसी गुमशुदा चीज की तलाश में होता है हम नेक आमाल को इस तरह ढूंढे और अपनाए तीन बातें लोहे के पर पत्थर से लकीर की मानिंद है कैसे फरमाया मन आमिला बिल आखिरत ही कफाहुल्लाहु अमर दुनिया कि जो इंसान आखिरत के लिए अमल करता है अल्लाह ताला उसके दुनिया के कामों के लिए काफी हो जाता है जब जिसी देखिए अल्लाह ताला इतनी बड़ी जिम्मेदारी ले लेते हैं कि तुम सिर्फ मेरे पास आने की तैयारी करो नेक अमाल करो अच्छे अमाल करो दुनिया के सारे दुख गम मुसीबतें सारे कामों के लिए मैं काफी और वाफी हो जाऊंगा हर काम में तुम्हारी मदद करूंगा तो फिर इससे भर कर हमें क्या चाहिए दूसरी बात सबाई मन असलहा शरीर रहता हूँ जो अपनी खलवत तन्हाई को दुरुस्त करता है असलहा अल्लाह अलानियत अल्लाह तआला के कोई जाहिर को दुरुस्त कर देता है और आज हमारे तन्हाई के मामला को देखने वाले होते हैं लोगों के सामने बड़े नेक बनने की कोशिश करते हैं बड़े बना सवार के दरवाज करने की कोशिश करते हैं और तन्हाई में अब हमारी हरकतें देखने वाली होती है इसलिए बहुत सारे लोगों के सामने जिंदत होती है उस वाली है पढ़ाना भी दुनिया ही बन गया दीन की मेहनत भी रिया ही बन गई दीन की तुम्हारा भी रिया ही बन गई अल्लाह अकबर कबीरा इसी बात फरमाई मन असला सीमा बहन हो बहन वाही जो अपने और अल्लाह ताला के दरमियान के ताल्लुक को दुरुस्त कर लेता है असला अल्लाह वहाँ बहन हो वह बहन अल्लाह अल्लाह उसके और उसके मखलूक के दरमियान के ताल्लुक को दुरुस्त करता है और जिसी बेटियों अपने घर के नरम बिस्तर पर बैठे हुए अपने बंद कमरे में अल्लाह के साथ अपने ताल्लुक को बना लो अल्लाह पूरी मखलूक को आपके कदमों में डालने के लिए तैयार है उन तमाम ताल्लुकात और रिश्तों को मजबूत बनाएगा फिर मियां बीवी में मोहब्बत होगी औलाद बरकत वाली होगी खुशी और इज्जत और सकून वाली होगी जगह जगह रिश्तों में जो झगड़े लड़ाइयां है हम कहते हैं मैंने तो लोगों के साथ बड़ी खैर खाई की उसने मेरे साथ बेवफाई की क्योंकि मैंने अल्लाह के साथ जो बेवफाई की है मैंने अल्लाह के साथ अपने ताल्लुक को अच्छा नहीं किया हुआ तो फिर कैसे मामला अच्छा होगा तो हमने मेहनत कर लिया दीदी देखिए हम अपनी बातें को ठीक कर लेंगे अल्लाह हमारे बाहर को यकीनन ठीक कर लेंगे अल्लाह ताला फिर हमारे इस इज्जत को जाया नहीं करेंगे अल्लाह ताला फिर यकीनन हमारी दुनिया को सवार देंगे दुनिया बने ना बने दीदी देखिए आंखें बंद होने की देर है हमारी हमेशा की जिंदगी समझ जाएगी बन जाएगी इसलिए अपनी जात के ऊपर नजर रखें अपने दिल को अपनी मेहनत का मैदान बनाए उन आमाल को संवारने की कोशिश करें काश कि हम दूसरों पर अपनी नजरें डालना बंद कर दें उनके ऐबों को ढूंढना बंद कर दें और अपने ऐबों को ढूंढने अपने अंदर झांके तो आज भी सुभानअल्लाह हमारे लिए आशिक के बैठ रह जाएंगे और बहरहाल अल्लाह के वादों पर यकीन रखना चाहिए अल्लाह के वादों पर भरोसा होना चाहिए और ये बात पक्की है कि अगर हम अल्लाह को नाराज करके जाएंगे तो फिर उसी की तरह का अजाब भी पाएंगे आज पूरी दुनिया घूम कर देखिए आज लोगों को जो है लेने का मिजाज बना हुआ है हर बंदा लेना चाहता है लेने का मिजाज है झूठ लेने के लिए बोलते हैं सूद लेने के लिए बोलते हैं धोखा लेने के लिए देते हैं खयानत लेने के लिए करते हैं
اللہ اکبر
हमारी बहुत बरकत रखेंगे, हमारे अमल में बरकत रखेंगे। हमने बड़ों के वाकयात भी पढ़े। हजरत मईनुद्दीन चिश्ती में रहमतुल्लाह ने एक मरतबा बंगाल का सफर किया, 7 लाख इंसानों ने कलमा पढ़ा, 70 लाख गुनाहगारों ने उनके हाथ पर तौबा की। अल्लाह अकबर कबीरा, इसलिए जो अल्लाह का बन जाता है फिर अल्लाह तबारी का खाना दुनिया में उसके ऐसे खैर के काम भी ले लेते हैं, अल्लाह ताला उसके लिए रास्ते को आसान कर देते हैं। तो जीजी बेटियों बस आज रखते हैं, यही कहना था कि हम अपने ईमान को पक्का करें, यकीन को मजबूत करें और फिर आमाल करें। उन आमाल के करने की वजह से यकीन हमारी जिंदगी में बरकतें होंगी। आज क्या हुआ, दीदी को यतीम कर दिया हमने। याद रखना कि जिस तरह हजरत हलीमा सादिया ने यतीम मक्का को सीने से लगाया था, अल्लाह ने उसके घर को रहमतों से भर दिया था, हम आज यतीम दिल को सीने से लगाएंगे। अल्लाह हमारे घरों को, हमारी मस्जिदों को रहमतों से भर देंगे, मखलूक के दिलों में ऐसी मोहब्बतें डाल देंगे कि आने वाले वक्तों में लोग जो है हमारे लिए दुआएं करेंगे। अल्लाह हमारी दुनिया की जिंदगी भी संवार देंगे और आखिरत की भी संवार देंगे, इससे पहले कि हमें अपने गुनाहों की शर्मिंदगी के लिए रोना पड़े। तो आज दुनिया में रो ले बेटियों, ये रोना भी बहुत बड़ी नीमत है। फरमाया मोमिन की आंख से जो अल्लाह के खौफ या खुशियत की वजह से आंसू निकलता है वो इसके लिए दुनिया और माफिया से बेहतर हुआ करता है। इसलिए जी बेटियों हमें मोहब्बत हो, डर हो, खौफ हो, अल्लाह की याद और लगन कुछ हो तो फिर भी हमें रोना आए ना। अल्लाह ताला हमें अपनी याद, अपनी मोहब्बत, अपने कुर्ब में रोने की तौफीक नसीब फरमा दे। अल्लाह ताला हमें ईमान कामिल लेकिन उन्हें कामिल की तौफीक नसीब फरमाए। अभी भी बेटी हमारे घर हमें कोई फिर और नहीं बैठा, वो हमारा अपना नफ्स हमें धोखे दिए हुए। इसलिए हमें चाहिए कि आज लगते है बहुत तेजी से हम अपनी अपनी मंजिल की तरफ रवा दवा है, बहुत तेजी से काफिला चलता चला जा रहा है। हमारी जिंदगी में भी बरकतें उठेंगे, हमें पता ही नहीं चल रहा आपने देखा नहीं सुबह हो रही है, शाम हो रही है, हमारी जिंदगी तमाम हो रही है। इसलिए दिन वही दिन है, शब वही शब है, जो अल्लाह की जहाज में गुजर दे, अल्लाह की मोहब्बत में गुजर जाए। अल्लाह ताला से दुआ करें, अल्लाह हमें यकीन कामिल की वो नेमत अता फरमा और अल्लाह उस पर नेक आमाल करने की तौफीक भी नसीब फरमा। आखिर दावा अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। थोड़ी देर के लिए दुआ कर लीजिए, दुनिया दुनिया में जो कुछ है उससे हट कट के अल्लाह ताला की याद में डूब जाइए और ये सोच लीजिए कि बस ये और अल्लाह की बात है, एक वक्त आएगा मेरी आंखें बंद हो जाएगी। आज छोटी मोटी की आंखें क्यों नहीं बंद करते, आज हम हमेशा बस ऊपर नीचे देखते रहते हैं, दूसरों के ऊपर देखते रहते। थोड़ी देर के लिए आंखें बंद करके अपने दिल पे नजर डाला करें, अपने गुनाहों को देखा करें, अपने आवाज पे नजर रखा करें, फिर हमें पता चल जाएगा कि मैंने क्या खोया और क्या पाया। इन मौके को गनीमत समझते हुए दुआ कर लेंगे कि हमारी अल्लाह की रहमत जोश में आए, हमारी बिक्री बन जाए, इतने दोस्त अल्लाह ताला की मोहब्बत में बैठे हुए न जाने किसकी क्या अदा पसंद आ जाए, किसी का रोना पसंद आ जाए, किसी का मांगना, किसी का हाथों का उठना, किसी की नमाज, किसी की तहज्जुद, किसी के कुरान, किसी का सजदा, किसी की कोई खैर खाही, कोई नेकी का अमल हो जिसकी वजह से अल्लाह ताला की रहमत छम छम जाए। जब उससे होगी तो हम फकीरों की भी बिक्री बन जाएगी। इसलिए यदुल्लाहि अल जमात, अल्लाह का हाथ जमात के ऊपर हुआ करता है। तो दुआ मांगी उम्मीद के साथ, अल्लाह ताला यहाँ जो है हमारे पास मेहरबानी के फैसले करके हमें याद रखते की तौफीक दे। सुभान रब्बी अल्वहाब, अल्लाह के सल्ली अला सय्यिदिना मुहम्मद व अला आलि सय्यिदिना मुहम्मद व बारिक व सल्लम व बना सलमना अनफुसना व इन लम तग्फिर लना व तरहमना लनकूनन्न मिन अल-खासिरीन। या अल्लाह या हस्ना या मुल्ला या करीम या करीम या रहीम या रहीम या ज़िल समावात व ला या ज़िल जलाल व इकराम। अल्लाह कमज़ोर की बनिया तेरे दर पे हाजिर है, अल्लाह फकीर को देखा वो जहाँ चांस मिलता है एकदम उनकी आवाज़ें लगानी शुरू कर देता है।
बड़ा घर देखता है तो जोर जोर से आवाज लगाता है, बड़ी होगी इधर हसरत के साथ देखता है और ये सोचता है कि अगर इसने मुझे दे दिया तो फिर तो मेरे सारे शाके दूर हो जाएंगे। अल्लाह भी बड़ी मोहब्बत के साथ, बड़ी हसरत, बड़ी उम्मीद के साथ अल्लाह तेरे दर पे दामन फैलाए बैठी है। अल्लाह तू देने वाला है, हम लेने वाले हैं। आपने फरमाया वह अंतुम फुकरा इला अल्लाह, अल्लाह बाप के बच्चे को देखकर खुश होती है जब आप 70 माह से ज्यादा प्यार करते हैं, करीब अल्लाह को आप कितना देख के खुश होंगे। अल्लाह ने देखा जब किसी बड़े बादशाह के घर पे जाए तो वो ये नहीं कहता मेरे लिए क्या तोहफे लेकर आई हो, वो कहता हाँ क्या जरूरत है, क्या लेने के लिए आई हो। अल्लाह इतना बड़ा मजबूर, अल्लाह तेरे दर पे हाजिर है करीब, अल्लाह तुझसे तेरी रजा, तेरी मोहब्बत, अल्लाह तेरी रहमत, आप इसके मकसद बख्शिश के फैसले ले दिया है करीब, अल्लाह हमसे अमल ना पूछिएगा। अल्लाह ये बादशाह की शान के खिलाफ होता है क्योंकि अल्लाह अमल हमारे पास कुछ भी नहीं है, नमाज रोजे कुरान सदके खैरात थोड़ी हद ज़कातें की तो ठीक, पर अल्लाह हम ज़बान पे काबू न कर सके, नजर अपनी आंखों पे काबू न कर सके, हाथ पांव पे अल्लाह अपने पेट पे काबू न कर सके। अल्लाह हम ज़बान से झूठ बड़े बोलते हैं, वही बदतरी करते हैं, बड़ी चुगलियां खाते हैं, अल्लाह बड़े ताने देते हैं, अल्लाह बड़ी लकड़ी मारी है कर, अल्लाह आंखों से बड़ी, अल्लाह गलत काम करते हैं, हाथ पांव गलत चीजों की तरफ चल के जाते हैं। अल्लाह चाहते नहीं देखते हलाल है हराम है, अल्लाह अपने पेट को हमने ट्रैश कैन बनाया, अल्लाह इसके अंदर मोहब्बत आफियत के बीज अब कहाँ से उगेंगे। यकीन अल्लाह माफी मांगते हैं, अल्लाह सच्ची और सच्ची तौबा करते हैं, अल्लाह मुझे अमल ना पूछिएगा, अल्लाह अपनी रहमत करीम का सदका दे दीजिए, हम सबके गुनाहों को माफ कर दीजिए। अल्लाह सब हम आपसे प्यार करती है, अल्लाह की कसम हम आपसे मोहब्बत करती है, हम आपको नाराज करके नहीं आना चाहती, हम आपसे दूर नहीं रहना चाहते, हमें पता ही नहीं चलता वाकई सब दफ्तर शैतानों में धक्के दे देते हैं, हमें जो है अल्लाह धोखा देते हैं। करीब अल्लाह प्लीज अल्लाह मेहरबानी कर दीजिए, हम सबको पीराने का थकी था हमें चुका लीजिए, अल्लाह दीदी जिन्नत वाली जिंदगी में डाल ला, अल्लाह हमें अपनी मर्जी वाली जिंदगी में डाल ला, अल्लाह नफ्स शैतान की कभी भी जिंदगी में हमें मगन न कर ला। एक रही अल्लाह युवाए बहने बेटियां बच्चियां बीवियां बड़ी मोहब्बत जाओ शौक से दुआएं मांगनी है, करीम परवरदिगार हर एक जो ठहराते को कबूल कर लीजिए, सबकी जिंदगी में बरकतें नसीब फरमा, अल्लाह वक्त से बरकत दे, सेहत में बरकत दे, कामों में बरकत दे, अल्लाह सबके घरों की खुशियों बरकतें दे। अल्लाह घरों में तो नफरतों की आग लग गई, अल्लाह क्या मियां बीवी की जिंदगी है, अल्लाह करीम खड़े खड़े घर टूटे चले जा रहे, अल्लाह जिंदगी गुजर गई, औलादे जवान हो गई, अल्लाह जहां देखो अल्लाह एक पिता एक झगड़ा खड़ा हो, या अल्लाह क्या हो गया हमारे घरों को, अल्लाह बरकतों से आबाद कर दीजिए, बे औलादों को औलादे नरीना अता कर दीजिए, हमारी औलादों को नेक और साले बना, हमारी आंखों की किस्मत बन, अल्लाह औलाद का दुख बड़ा ही अजीब दुख बन गया, अपने पेट से पैदा की औलाद है अल्लाह हमें इस औलाद का दुख न देना, औलाद के मामों से बचा लेना, बच्चे बच्चे खाने से बचा लेना, औलादों की खुशियां देखना नसीब करना, जवानों में बच्चे बच्चियों के नेक नसीबे करना, वक्त पे अच्छे फैसले फरमाना, कदम दानों का साथ नसीब करना, माँ बाप के लिए अल्लाह इनके फर्ज अदा करने आसान फरमा, अल्लाह माँ बाप की औलाद की वजह से दुखी है, अल्लाह आप ही जानते हैं, खास तौर से एक माँ के दुख को आप ही जानते हैं, अल्लाह ये दुख बड़े गहरे है, बहुत अजीब दुख है, लेकिन अल्लाह सब कुछ के बावजूद माँ के दिल को देखिए वो कैसे जीती है। परवरदिगार हम सबके घरों में औलादों की खुशियां नसीब करना, हमारे बच्चे बच्चियों को जो माँ बाप ने ख्वाब देखे उससे बढ़कर अता कर दीजिए, दुनिया की भी खुशियां इज्जतें सारे वक्त के अच्छे डॉक्टर इंजीनियर साइंसदान जो ख्वाब है अल्लाह वो बना दीजिए, मगर अल्लाह इससे भर कर अल्लाह आखिरत की खुशियां इज्जतें सुकून नसीब करना,
सबसे अच्छे हाल में कुरान बना, दाइये कुरान बना, नाशे कुरान बना, हासले कुरान बना, आमले कुरान बना, दुनिया और आखिरत की इज्जत नसीब फरमा, अल्लाह सबको हासिलों की हिफाजत से बचा, दुश्मनों की दुश्मनी से बचा, जहन्नम से काबू की हिफाजत फरमा, अल्लाह जादू टूने वाली जिंदगी से महफूज फरमा, बुरा चाहने वालों की बुराई से महफूज फरमा, जैसानी शक्ल में या शैतानी शक्ल में या दोस्त सहेली की शक्ल में या अपना जब प्राउन की शक्ल में जो दुश्मन है अल्लाह करीम हम नहीं जानते तो जानते अल्लाह हमारी उनसे हिफाजत नसीब फरमा, अल्लाह कभी भी अल्लाह हमारे दुश्मनों के हवाले ना करना, अल्लाह हम चाहे ना चाहे पकड़ कर अल्लाह परेशानी के बालों से हमसे खैर के काम ले लीजिए, अल्लाह जिंदगी गुजर गई जवानियाँ खत्म हो गई हिम्मतें खत्म हो गई, अल्लाह तो हमसे कोई खैर का काम ले लीजिए, अल्लाह हम कहते तो है करते कुछ नहीं है, अल्लाह इसी तरह जिंदगी गुजर गई अब तो बिल्कुल हिम्मत ताकतें खत्म होगी, प्लीज अल्लाह मरने से पहले अल्लाह हमसे भी कोई ख्याल के काम ले लीजिए, अल्लाह के लिए चाहने वाले में एक बंदे बनिया तो बहुत है जिसे आप देख के मुस्कुराते हैं, जिन पर आपकी खसूसी राहत नाजिल होती है, जिन पर आसमान के टुकड़े रश करते हैं, जिस पर जमीन के टुकड़े मुस्कुराते हैं, तो अल्लाह तो एक दफा कह पाई मैं तेरे सारे पिछले गुनाहों को माफ कर दूंगा, अल्लाह प्लीज अल्लाह हम सबके पिछले गुनाहों को माफ कर दीजिए, अल्लाह नहीं करना तो तभी कर दीजिए, ना तो देती है ना खुश होती है, अपने पेट से निकाल के देती है, अल्लाह फिर जब आप भी तो इतना प्यार करते हैं, अल्लाह कैसे चाहिए कि तेरा नाम लेने वाले जमील है, लेकिन अल्लाह तो इज्जत दे के खुश होता है, माँ अपने बच्चे को अच्छा खाता पीता देख के खुश होती है, बड़ी मुस्कुराती है, बड़े अच्छे तस्करे करती है, अल्लाह भी हम इतना बना लीजिए, अल्लाह की हरे भी अल्लाह अपने आशकों के साथ है, जिन पर आप देख के रश करते हैं, जिनको फरिश्ते खुश होते हैं, जिनके घर में खुशी राहत उतरती है, जिस पर अल्लाह के लिए आज पर जश्न मनाया जाता है, अल्लाह हम फकीरों को उनमें शामिल कर दीजिए, करीम अल्लाह सब बीमारों को शिफाए कामला आज नमस्तम लाता फरमा, अल्लाह रजब का महीना है, आका से संदीरे रो के दुआएं मांगते थे, अल्लाह सहारे के आम दिन की जिंदगी भी ऐसी थी, अल्लाह हम दुनिया की खातर तो रो रो के आंखें अल्लाह खुश कर दिए, करीम अल्लाह जिसको देखो हमारी हसरत दुनिया दुनिया दिख रही कितनी कम, या अल्लाह हमने खुद अपने बड़ों को अपने खाते से दफन किया, उनकी आंखें बंद की, उनके अंगूठे बांधे, अल्लाह हमें क्या हो गया, उधर से जनाजा उठाते हैं, उधर से वैसे हो जाता है, इधर से सुनते हैं वो बस मौत के बिस्तर पे लेटी है, खुद सोचते जैसे पता नहीं कितनी लंबी जिंदगी पा रही है, ऐसी हमारी खबर आ रही है, अल्लाह हमें क्यों झटकाने लगता, हमें क्यों अल्लाह समझ नहीं आ रही, मेरे अल्लाह प्लीज आप नाराज है तो हमारे उन गुनाहों को माफ कर दीजिए, हमें पकड़ धकड़ कर पेशानी के बालों से अल्लाह खैर पे लगा दीजिए, बाप ने बच्चे से प्यार करती है गंदे बच्चे नहीं देखती, मेरे सोने अल्लाह अगर आप नाराज है तो अल्लाह प्लीज आपने हमें धोना है, आपने साफ करना है, आपने अपना बनाना है, अल्लाह ने यकीन काबिल नसीब फरमा, ईमान की लज्जत और ताकत नसीब फरमा, हमारे यकीन की लज्जत नसीब फरमा, सजदों का सुरूर नसीब फरमा, अल्लाह अल्लाह वाली जिंदगी और मौत नसीब फरमा, हमारे सालिहा की अल्लाह अल्लाह करीम हमें तौफीक नसीब फरमा, अल्लाह इन अमाल का सुरूर नसीब फरमा, अल्लाह करीम आपके आखिरी पैर की मुलाकातें नसीब फरमा, अल्लाह तहज्जुद के सजदे नसीब फरमा, नमाजों की हलावत नसीब फरमा, कुरान का इश्क नसीब फरमा, अल्लाह मरने से पहले अल्लाह हम फकीरों को भी कबूल फरमा, अल्लाह करीम अल्लाहुम्मा बारिक लना फी रजबी व शवाल व बल्लिगना रमजान, अल्लाह हमारे लिए इन महीनों में बरकतें नसीब फरमा, प्लीज अल्लाह अभी हमें मौत न देना, हमें रमजान शरीफ तक लेकिन हजरत इखलास तकवा तहारत के साथ जाने की तौफीक देना, अल्लाह इस रमजान को जरिए नजात बना देना, अल्लाह हम भी किसी की आंख बर्दाश्त नहीं होती, अल्लाह जरा सा कांटा बर्दाश्त नहीं होता, अल्लाह तेरे अजाबों को कैसे सहेंगे, जरा सा तूफान आ जाए बारिश आ जाए हमें एक फिक्र लग जाती है, अल्लाह जमीन के अंदर कीड़े मकोड़े सांप बिच्छू इतने बड़े बड़े अजाब है,
मनो भक्ति में लोग डाल के इस तूफान में छोड़ के आते अल्लाह क्यों हमारे दिल तक से वसी हो रहे अल्लाह प्लीज प्लीज अल्लाह इस संसार शरीफ का जरिया निजात बना देना अल्लाह जो हम फकीरों का इरादा है सारे तकसीर कर ले इसको भाई से सादत बनाना भाई से बरकत बनाना अल्लाह रहमतों को समेटने वाला बना देना हक की खैर को सीखने समझने की तौफीक नसीब फरमाना अल्लाह प्लीज उस वक्त तक मौत ना देना जब तक कि आप राजी ना हो जाए अल्लाह जी पहले राजी होना फिर हम अपने दर पे बुलाना और वो दिन हमारे लिए खुशियों वाला बना देना आपकी तरफ सकून वाला बना देना अल्लाह के मकबूल हजमों की सारी नसीब फरमा तो खुश नसीब है अल्लाह करीम से हज के सफर के लिए उम्र के सफर के लिए अल्लाह आशिकों के सफर के लिए अल्लाह तैयारियां शुरू कर दी है अल्लाह हम फकीरों को भी मकबूल हजमों के सारे से नसीब फरमा नेकी तकवा तहारत के साथ जाने वाला बना इखलास के साथ जाने वाला बना अपने बड़ों की सोहबत और मायत के साथ जाने वाला बना जिसके हलाल के साथ जाने की तौफीक नसीब फरमा अल्लाह तेरे बिना जीना अच्छा नहीं लगता अल्लाह करीम अपनी रजा के साथ जाने वाला बना देना अल्लाह जहाँ जहाँ दुनिया में अल्लाह साहब का काम हो रहा है सबको शर्फ कबूल बता फरमा अल्लाह करीम जहाँ मुसलमान परेशान की परेशानियों को दूर फरमा अल्लाह करीम उम्मत महमूदियत से बंदा खसूसी एहसान फरमा करीम अल्लाह इस मुल्क में हम रहते हुए अपने दीन के काम को हक के काम को बड़ी आसानी और सहूलत से करते हैं अल्लाह हमें यहाँ का अच्छा शहरी बन के रहने की तौफीक नसीब फरमा नदीन इस्लाम जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मोहब्बतों का पैगाम लेकर आए थे अच्छे अखलाक का पैगाम लेके आए थे अल्लाह वही हमें यहाँ फैलाने की तौफीक दे दीजिए लड़ाई झगड़ों से अल्लाह हमारी जान छुड़ा दीजिए नफरतों से जान छुड़ा दीजिए पैगाम मोहब्बत को बढ़ाने की तौफीक नसीब फरमा दीजिए जो हमें यहाँ रहते हैं अच्छे शहरी के लिए जो हमारे तकाजे अल्लाह सही तौर पर अच्छा शहरी बन के रहने की तौफीक नसीब फरमा दीजिए करीम परवरदिगार खास तौर पे हमारा जो जैनब सेंटर है अल्लाह एक फकीर सा इदारा है अल्लाह करीम हमारे जैनब सेंटर को कबूलियत अमता नसीब फरमा एक एक बच्ची को बना रहे नूर बना दीन का किला बना पढ़ने वाले पढ़ाने वालों को जुदाय ख्याल अता फरमा खिदमत की जमात को कबूलियत अता फरमा अल्लाह करीम रहती दुनिया तक इसके फैज को जारी सारी बना अल्लाह जो इसकी तालिबात तो नहीं है स्टूडेंट तो नहीं है पढ़ने पढ़ाने वाली या खिदमत वाली भी फकत ध्यान से लेती है अल्लाह करीम या मोहब्बत से इस मैसेज को आगे कर देती है अल्लाह उसको अपनी मोहब्बत नसीब फरमा अपना बसल और कुरब नसीब फरमा उन्हें भी दुनिया आखिर की सादत इज्जत नसीब फरमा अल्लाह जितने हमारे प्रोग्राम चल रहे हैं अल्लाह उर्दू में आलमा की क्लासेज है या कुरान कभी तफसीर जो भी और इंग्लिश में अल्लाह हमारी बच्चियों के लिए सारे प्रोग्राम चल रहे हैं वर्कशॉपें चल रही हैं अल्लाह मुख्तलिफ जगह जगह लाइव प्रोग्राम चल रहे हैं हमारी मेहनतें कोशिश और ये हमारे सफर हो रहे हैं मुख्तलिफ स्टेट में अल्लाह इस सब को वसीला सफर बना दुनिया और आखिरत में सादत और इज्जत वाला बना और अल्लाह कबूलियत वाला जरिया बना दीजिए अल्लाह जो जो बाबरीन है मेहनत करने वाले अल्लाह सबको अपने मकबूल बदले बनने के साथ में शामिल फरमा अल्लाह इस वक्त जिस जिसने जो इरादे किए अल्लाह के लिए उन सबको अल्लाह कबूलियत अता फरमा जो मांग सके वो भी अता फरमा जो मांग सके वो भी अता फरमा बना तकब्बल मिन्ना इन्नका अंत समीउन अलीम व तुब अलैना इन्नका अंत तवाब रहीम व सल्लल्लाहु तआला अला खैरि खल्क़िही محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين آمين يا رب العالمين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين سبحانك اللهم العظيم بسم الله لا إله إلا أنت سبحانك نستغفرك ونتوب إليك آمين يا رب العالمين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم عليكم جزاكم الله خير أحسن من ذلك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته آج بہت سے لوگوں کو سوال ہے جو ہمارے کوآرڈینیٹر میں ان شاء اللہ بتا دیں گے ان شاء اللہ بہت سے لوگ کہہ رہے کہ انفارمیشن وغیرہ کے لیے پرابلم ہوتی ہے ہمارا ایک بہت ہی ایزی نمبر ہوتا ہے تاکہ آپ کو بات کر کے لیے تھے اس سے کانٹیکٹ کر سکتے ہیں یا اگر سفروں کے ایک لوگ بتانے کا رابطہ مشکل ہوتا ہے تو بہت آسان نمبر ہے 5049193426 کو رابطہ بہت آسانی سے ہو جاتا ہے کوئی بھی اپنے بچے کے لیے اپنے جو بھی مسئلہ مسائل ہو تو ہم بندہ کوشش کرتے ہیں اللہ تعالیٰ سے سہولت سے کرنے کی توفیق دے جزاک اللہ ہمارے جو کوآرڈینیٹر آپ دیکھ لیں اس میں بات کی تھی السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. جزاكم الله خيرا حسنا الجزاء في الدارين. الحمد لله اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ اللہ رب العزت آپ جناب کی ایک دعا کو جو ہے وہ شرف قبولیت نصیب فرمائے، کی فکر کو، محنت کو، کوششوں کو اپنی بارگاہ میں اپنی شان کے مطابق عطا فرمائے ان شاء اللہ تعالیٰ اس کا بدل، اور ان شاء اللہ تعالیٰ ہم سب کو جو ہے وہ آپ کے لیے سینٹر کے لیے دین کے لیے قبول فرمائے، ان شاء اللہ تعالیٰ سب کا جاریہ بنائے ان شاء اللہ تعالیٰ. بہنوں آپ لوگوں کے ساتھ تھوڑی سی جو ہے وہ اناؤنسمنٹ کرنی ہے، اور اس کے بعد اگر آپ کا کوئی بھی سوال ہے کوئی بھی بات چیت ہے تو *6 کے ذریعے آپ لوگ اپنے آپ کو انمیوٹ کر کے بات چیت کر سکتے ہیں. سب سے پہلی اناؤنسمنٹ یہ ہے کہ الحمدللہ اس وقت جو ہے وہ ابھی جان جو ہے وہ سفر میں ہی ہے، اور وہ فلوریڈا کے سفر میں ہے. جیسے مسلسل اناؤنسمنٹ ہو رہی ہیں کہ امید ہے آپ سب کو اس کا فلائر مل چکا ہوگا، اور اب جو ہے وہ کل ان شاء اللہ تعالیٰ اللہ نے چاہا تو ٹیمپا میں تھرسڈے کو پروگرام ہے. اس کی ساری ڈیٹیل آپ کو ان شاء اللہ تعالیٰ زینب سینٹر @gmail.com کے ذریعے پہ، یا جیسے ابھی جو ہے وہ نمبر اناؤنس کیا 5049193426 مل جائے گی. تو جو بھی بہن یہاں پر موجود ہیں ابھی، یا ان کے جاننے والے رہتے ہیں، کوئی فیملی فرینڈس ہیں، یا ویسے فرینڈس ہیں، کسی کو سنوانا چاہتے ہیں، تو ضرور اپنے گروپس میں ہر جگہ پر جو ہے وہ اس فلائر کو، اس انفارمیشن کو ضرور جو ہے وہ شیئر کیجیے کہ کل ان شاء اللہ تعالیٰ ٹیمپا کا پروگرام ہے. اور اس کے بعد ہی الحمد للہ ساتھ ہی ساتھ ہمارا اس کے بعد اٹلانٹا کا ٹرپ ہے، تو اس کو بھی ضرور پلیز آپ لوگ نوٹ کر لیجیے. اٹلانٹا کا فلائر بھی ریڈی ہے، آپ فلائر انہیں دونوں جگہوں سے لے سکتے ہیں. اٹلانٹا کا پروگرام ان شاء اللہ تعالیٰ April 13 سے اسٹارٹ ہوگا، فرائیڈے سیٹرڈے سنڈے April 15 تک، ان شاء اللہ 3 ڈیز کا پروگرام ہے. اس کو بھی ضرور، اور یہ جو ہے وہ فیملی پروگرامز ہیں، مردوں کا عورتوں کا دونوں ان شاء اللہ تعالیٰ. عمومی طور پر جو ہے وہ آپ کو پتہ ہے تھوڑا بہت جو ہے وہ سرفنگ بھی کی جاتی ہے تاکہ ہم ایک جگہ آ کر خیر کی بات سن لیں، وہیں پر ان شاء اللہ ڈن ہو کر چلے جائیں. اتنی زیادہ کوششیں اور محنتیں زینب سینٹر آپ جان کر رہے ہوتے ہیں کہ کسی نہ کسی طریقے سے ہم آ کر تھوڑا سا ٹائم دے لیں، مگر اس کے باوجود بھی جو ہے وہ ہمارے اندر جو ہے وہ اثرات نہیں آ رہے، یا ہم اتنے غور نہیں کر رہے، یا ہم اتنی فکر نہیں کر رہے. وہی جیسے اتجان فرما رہی ہیں کہ پھر ہمیں فکر کی ضرورت ہے، جب ہم یہ کہتے ہیں کہ ہم بھی تو وہی اعمال کرتے ہیں جو ہمارے صحابہ اکرام رضی اللہ اجمعین کرا کرتے تھے، تو پھر کیوں آج ہمارے اعمال میں اثر نہیں ہے؟ کتنا پیارا سبق ہم نے یہ سیکھا نا کہ وہ جو ایمان کی محنت ہے اس کی وجہ سے ہمارے اعمالوں میں اثر نکل چکا ہے. تو اعمال بھی ان شاء اللہ سنوارنے ہیں، اور ایمان کی بھی محنت جو ہے وہ بنانی ہے، کرنی ہے، یقین بنانا ہے. اور ان جگہوں پر جا کر یہی چیزیں ہم سیکھ رہے ہوتے ہیں کہ ہم کس طرح اپنے اوپر ایمان کی محنت کر سکتے ہیں، کس طرح ہمارے اعمال سنور سکتے ہیں، کس طرح پھر ہم پر بھی اللہ رب العزت فتوحات کا دروازہ کھول سکتے ہیں. کیونکہ وہی جیسے جن فرمارے نا کہ رب تو وہی ہے نا ہمارا، وہی آسمان، وہی زمین ہے، وہی اعمال، وہی قرآن کریم ہے، لیکن آج ان کے اثرات ہماری اندر ایمان کی کمی ہونے کی وجہ سے اثر نہیں کر رہے، بے وزن ہو چکے ہیں. تو اس کو سیکھنے کی ضرورت ہے، اس کو ہم چھوٹی بات نہ لینا ان شاء اللہ تعالیٰ. تو ہم ان شاء اللہ نوٹ کر رہے ہوں گے کہ ہمارا اٹلانٹا کا ٹرپ ہے، وہ بھی ہم نے ان شاء اللہ تعالیٰ مارک کر لیا ہے، نوٹ کر لیا ہے. ہم زیادہ سے زیادہ جگہوں پہ شیئر کریں گے. بار بار آپ جان فرماتے ہیں شیئر کرتے ہوئے یہ نہ سوچا کریں کہ ہم تو نہیں ہیں اور ہم نہیں جانتے کسی کو. فیس بک پہ، ٹویٹر پہ، کہیں پہ بھی شیئر کریں، کوئی اور شیئر کرے گا، کسی کی نظر سے گزرے گا، ان شاء اللہ تعالیٰ کسی کی زندگی بنے گی. اللہ رب العزت ہمارے لیے بھی آسانی کا معاملہ فرمائیں گے ان شاء اللہ تعالیٰ. اسی کے ساتھ ساتھ ہمارا جو ہے وہ شکاگو کا ٹرپ ہے، یعنی اس کے نیکسٹ ویکینڈ پہ پھر ان شاء اللہ ہمارا شکاگو کا ٹرپ ہے اور مشیگن کا ٹرپ ہے.